which is our topic of discussion of today's class. And later, after completion of this Bhagavad Gita discussion, we will have some discussion on Bhakti Vinod Thakur's life story and teachings of Bhakti Vinod Thakur for some 15 to 20 minutes. Then we will have a question answer round. Then we will conclude the session. Okay, so we already started this Gita Rasayanam class, and chapter 1 and 2 already over, and chapter 3 was started, I heard from Mahadham Prabhu that it was started 1 month back, and there was discussion on first 35 verses 1 month back. So I think some of you already remembered that what we have discussed, and if you are not able to remember, then there is no worry, because I will discuss from the scratch. I will start from the first verse. So just it is not in detailed discussion. It will be a just recap what we have learned in our last session. So there is 35 verses which we already discussed earlier, and today's like detailed discussion will be start from 36th verse. So I will just recapitulate the verses from first verse to 35 verse in short. Okay, so I will speak in Hindi and English both, so that you can understand. And I will, because it is a big chapter, so I will make it very, very short and very lucid, so that you can understand the points, and you can, the aim of the class is to understand the theme of third chapter, that what third chapter is try to describe, and try to like moral of the third chapter. Because third chapter, karma yoga is, why karma yoga is very, very important, because it is a spiritual topic, but all the materialists took this chapter and they concoct many things from this chapter. So that's why for all the devotees, especially Gaudiya Vaishnava devotees or all the followers of Bhagavad Gita, they should understand or they should learn this chapter in such a way so that they can defeat the materialist person. Because they will put big debate with this chapter, that Krishna speak like this, karma, Krishna speak like that, Krishna always speak that you should work only, there is no place of devotion, that many things they will speak, like they will took the verse karmanya eva adhikaraste mahaphalesu kadachana. So so that verse also they took, and they will give big discussion, useless discussion. So you have to understand the theme of this chapter, that what Krishna exactly want to speak through this chapter. So I will start from first verse. So I have just summarized the verses, which is like giving the almost the similar theme, like third chapter, first verse to fifth verse, five verses, they are speak something similar. The teaching is for the first five verses, the teaching is similar. So kya ho raha hai, like first to fifth verse. So Arjuna bol raha hai Krishna ko, ki Arjuna bol raha hai ki I don't want to fight, because Arjuna wo bahut bade warrior hai, bahut bade archer hai, bahut bade fighter hai, fighter man hai, aur wo Kurukshetra ke yuddh mein lad rahe hain. Aur Krishna kaun hai? Krishna unke sarthi hain. और कृष्ण और अर्जुन के बीच में जो वार्तालाप हो रहा है, सो दैट डिस्कशन बिटवीन कृष्णा एंड दैट डिस्कशन बिटवीन कृष्णा एंड अर्जुना, इट इज भगवत गीता. सो फर्स्ट अर्जुना इज आस्किंग दैट कृष्णा दैट आई डोंट वांट टू फाइट. सो डू यू थिंक दैट अर्जुना बोल रहे हैं कि आई डोंट वांट टू फाइट, सो बिकॉज ही इज क्षत्रिय एंड द ड्यूटी ऑफ ए क्षत्रिय इज टू fight in the battle. So Arjuna चाह रहे हैं कि वो ये लड़ाई छोड़ के भाग जाए, and वो क्षत्रिय है पर वो चाह रहे हैं कि वो ब्राह्मण का ड्यूटी करे, वो फाइट छोड़ के भाग जाए और दूर में चले जाए. तो ये है फर्स्ट वर्स टू फिफ्थ वर्स का थीम, कि कृष्णा अर्जुना चाह रहे हैं कि वो फाइट छोड़ के भाग के वो क्षत्रिय का ड्यूटी छोड़ के ब्राह्मण का ड्यूटी करे, कि रिनाउंसिएट हो जाए या वैरागी हो जाए, और वैराग्य धारण करके कहीं पे जाके हिमालय में जाके वो तपस्या करना चाहते हैं. तो इज इट अ राइट ड्यूटी ऑफ ए क्षत्रिय का क्या यही आचरण होना चाहिए?
So next, this is the theme of first verse to fifth verse. Now sixth verse, छठे verse में छठे 3.6 to 3.8, तो इसी question का answer कृष्णा दे रहे हैं कि कैसे हम लोगों को जो duty है duty नहीं छोड़ना चाहिए. जैसे कृष्ण बोल रहे हैं कि sense abstract mind and sense gratification, these all are like pretender. Suppose कोई का sense controlled नहीं हुआ है and he want to become renunciate. जैसे बहुत सारे साधु रहते हैं जो जिनका sense control नहीं हुआ है, they are not free from lust, anger and greed, but still they have received the sannyas order, or they accept the higher platform. So what happened, they are not able to maintain the higher platform. जैसे हम देखा जाता है कि बहुत सारे साधु हैं, दे आर नॉट फॉलोइंग द प्रिंसिपल ऑफ द शास्त्र. लाइक शास्त्र इज सेइंग दैट यू शुड नॉट लाइक टेक इंटॉक्सिकेशन, यू शुड नॉट ड्रिंक वाइन, और यू शुड नॉट स्मोक सिगरेट, और यू शुड नॉट टेक अल्कोहल. बट वी हैव सीन दैट एंड वी हैव बट वी हैव सीन दैट मेनी साधुज आर देयर, दे आर स्टिल एट लाइक addicted with the smoking cigarette, or they are drinking wine many times. So why it is happening? Because their heart is not purified, but at the same time they have taken the sannyasa ashram. So that is the not the duty of a person to take sannyas if his heart is not purified. So how heart will be purified? That Krishna is speaking, that by doing the work which is prescribed in the shastra, then automatically heart will purify. So matlab theme ye hai ki we have to work for the satisfy of Krishna. That is the theme of karma yoga. Karm kaise karna chahiye? To hum aapko ek example de rahe hain ki sochiye raste mein se teen log ja rahe hain. Teen log hain, ek jan hai tyagi, bahut bade tyagi hai, bahut bade bairagi hai, aur ek jan hai bhogi, wo kya karte hain, bahut bhog karte hain, aur ek jan hai Krishna bhakta. तो ये तीन जन का जो एटीट्यूड है वो कैसा होना चाहिए, इस एग्जांपल से आपको समझ में आएगा. और इसी एग्जांपल से आपको समझ में आएगा कि कृष्णा कैसा कर्म के बारे में बोल रहे हैं, कर्म योगा का असली मतलब क्या है. ओके, तो सपोज रस्ते से तीनों जन जा रहे हैं, कर्म, त्यागी, भोगी एंड भक्ता. सो रस्ते में सपोज 500 रुपीज का एक नोट गिरा हुआ है. तो अगर त्यागी है, बहुत बड़े रिनंसिएट है, बहुत बड़े बैरागी है, वो 500 रुपया का नोट देखेंगे तो वो क्या करेंगे, व्हाट विल ही डू, ही विल इमीडिएटली लीव दैट 500 रुपीस एंड ही विल वॉक फॉरवर्ड. वो जैसे जा रहे थे, वो 500 रुपया की तरफ देखेंगे, देख के मुंह घुमा लेंगे और चलते रहेंगे. तो उनको मतलब वो मैटर ही नहीं करता है कि ये 500 रुपया गिरा हुआ है या 1000 रुपया गिरा हुआ है या कुछ गिरा हुआ है या कुछ है नहीं है, बिकॉज ही हार्डली बॉदर विथ any of the material things. That is the role of a tyagi. Now jo bhogi rahega wo kya karega, he will immediately pick that 500 rupees up, and what he will do, he will use that money for his own sense gratification. He will eat with that money, he will drink wine, he will smoke cigarette, he will do party, whatever activity he can do for give pleasure to his senses, he will do such activities. So that is the role of a bhogi, who is bhogi. So both like tyagi, tyag, he doesn't accept anything, and bhogi, whatever he accept, he will do it, use it for the sense gratification. Now the point coming about Krishna bhakta, that devotee, what devotee will do? Do you think that devotee will leave that 500 rupees? No. And do you think that a devotee will take that 500 rupees and enjoy for his own senses? No, that's also devotee will not do. So what he will do? He will took that 500 rupees and use it for Krishna's service. He will work. Suppose from 500 rupees, he purchased some food stuff from market. He cooked nice bhoga and offer it to Lord. And then he along with other devotee, they took prasadam. So he is also doing some activity. But why he is doing the activity? For the pleasure of Krishna. So that is the difference between other person and devotees. Devotees also work and materialists also work.
Why materialists work? They work for their own sense gratification. And why devotees are work? Devotees are work for the pleasure of Krishna. So I hope that this point is clear to all of you. Now Krishna is saying that in 6 to 8 verse, what Krishna is, Krishna kya bol rahe hai? Krishna bol rahe hai ki koi ka agar sense control nahi hua hai, to unko aisa behave nahi karna chahiye ki unka sense control ho chuka hai. Suppose हम आपको एक एग्जाम्पल दे रहे हैं. सपोज आप पहले 12 घंटा सोते थे, ठीक है. नाउ आपको आपको आप कहीं से सुने कि ज्यादा नहीं सोना चाहिए, आप उससे बहुत प्रॉब्लम है, भक्ति में प्रोग्रेस का पाथ ब्लॉक हो जाता है, या कोई कोई बहुत ज्यादा खाता है तो उसको लगता है, फिर वो सोना कि ओवर ईटिंग इज नॉट गुड, बाचो बेगम मनसा क्रोधो बेगम, भर्स पढ़ लिए आप तो आपको लग रहा है कि दीज आर नॉट गुड. पर आपका बहुत दिन से हैबिट है कि आप बहुत ज्यादा खाते हैं या बहुत ज्यादा सोते हैं. बट इमीडिएटली आप अगर सोचेंगे कि नहीं, हम पहले 6 रोटी खाते थे, आज से हम सिर्फ एक ही रोटी खाएंगे, या पहले हम 12 घंटा सोते थे, आज से हम सिर्फ 4 घंटा सोएंगे, तो अगर आप ऐसा करते हैं देन कृष्णा इज सेइंग दैट यू आर ए प्रिटेंडर. क्या बोल रहे हैं? क्योंकि आज अगर आप 4 घंटा सोएंगे तो अगले दिन फिर आपको 20 घंटा सोना पड़ेगा, बिकॉज यू हैव हैबिट ऑफ ओवर स्लीपिंग. सो One day we cannot give up the habit. एक दिन में हम लोग वो habit को छोड़ नहीं सकते हैं. और अगर कोई अगर एक दिन में छोड़ दे रहा है तो Krishna is saying that it is pretender. Because Krishna बोल रहे हैं कि पहले आप सेंस को कंट्रोल करके धीरे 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 हायर प्लेटफॉर्म में आइए. ऐसा नहीं कि हम लोग एक दिन में योगी बन जाएंगे. It is a gradual process. Suppose कोई पहले 12 घंटा सोता था तो उनको क्लास सुना या भगवद गीता पढ़ा कि ओवर स्लीपिंग ओवर ईटिंग एवरीथिंग इज नॉट गुड. सो उनको क्या करना चाहिए? उनको डिटरमाइंड होना चाहिए, ओके सो नाउ ऑनवर्ड आई विल स्लीप ओनली 8 आवर्स अ डे. पहले मैं 12 घंटा सोता था, अभी मैं 8 घंटा सोऊंगा, उसके बाद नेक्स्ट मैं 7 घंटा सोऊंगा, देन स्लोली स्लोली आई विल कम डाउन टू 6 आवर्स. सो दैट कृष्णा वांट्स दैट वी शुड स्लोली स्लोली कंट्रोल आवर सेंसेस. एंड सपोज कोई पहले बहुत ज्यादा ओवर ईटिंग करता था तो वो तुरंत अगर खाना छोड़ देगा सो हिज बॉडी विल बिकम वीक and he will not able to do any service for Krishna. तो उनको क्या करना चाहिए? ठीक है, हम overeating कर रहे थे. Now I will eat, but what food I will eat? I will eat only prasadam. Whatever offered to Krishna, that only I will eat. And what food I will eat? I will eat only food which are in sattva guna. Like I will avoid eating fried item. I will avoid eating too much sour, too much salt, too much chili. So I will avoid. ये सब चीज हम थोड़ा avoid करेंगे. हम क्या सत्वगुणी खाना खाएंगे ज्यादा, सब vegetables, rice, दाल, चपाती. तो ये है controlling of eating. So Krishna वही बोल रहे हैं कैसे हम लोग को sense control करना चाहिए rather than giving up the work. Then Krishna बोल रहे हैं कि ये हो गया 3.8, 3.1 से 3.8 क्या क्या हुआ. अर्जुना लड़ाई करना चाह रहे हैं, लड़ाई करना नहीं चाह रहे हैं, तो कृष्णा बोल रहे हैं नहीं, आपको लड़ाई जरूर करना चाहिए क्योंकि क्षत्रिय का धर्म है लड़ाई करना. तो आप तुरंत रिनंसिएट नहीं बन सकते हैं, तो बेटर देन बिकमिंग रिनंसिएट यू शुड कंट्रोल योर सेंस एंड वॉट एवर एक्टिविटी इज प्रेस्क्राइब्ड टू यू, यू शुड डू दैट एक्टिविटी. दैट्स ऑल फ्रॉम फर्स्ट 8 वर्सेस. नाउ वी विल मूव फॉरवर्ड विद 9th वर्स. उसके बाद कृष्णा बोल रहे हैं कि कृष्णा बोल रहे हैं कि जो भी आप कर्म करेंगे. नाउ कृष्णा पहले एस्टेब्लिश किए कि आपको कर्म करना चाहिए क्योंकि कर्म अगर आप शास्त्र के अनुसार कर्म करेंगे तो उससे आप प्यूरिफिकेशन होंगे. तो अब कैसे कर्म करना चाहिए वो अब कृष्णा बता रहे हैं नेक्स्ट वर्सेस में. 9th वर्स में कृष्णा क्या बता रहे हैं कि कोई भी कर्म या कोई भी काम अगर हम लोग विष्णु की प्रसन्नता के लिए करेंगे तो वही काम वही जो कर्म है वो यज्ञ बन जाएगा. तो जैसे जैसे कृष्णा बोल रहे हैं कि जैसे हम मेटेरियल वर्ल्ड जब बनाए तो हम क्या किए, मनुष्य को बनाए, उसके साथ हम देवी देवताओं को भी बनाए हैं. और मनुष्य का कर्तव्य क्या है? मनुष्य का कर्तव्य है कि डेमी गॉड्स को संतुष्ट करना. क्योंकि कृष्ण ऐसा सिस्टम बनाए हैं कि मनुष्य को जीने के लिए वर्षा की जरूरत पड़ती है. वर्षा मतलब बारिश होने का बारिश होना बहुत जरूरी है इंसान को जीने के लिए क्योंकि उसी से हम लोगों को क्रॉप्स मिलेगा, उसी से फूड स्टफ्स मिलेगा. और वर्षा कैसे होगा? वर्षा होगा अगर
अगर देवताओं देवता को हम लोग खुश करेंगे या देवता को अगर यज्ञ करेंगे, और तो जैसे जैसे कंट्रोलिंग ऑफ सन एंड मून, जैसे सूर्य सूर्य है, चंद्र है, तो सूर्य चंद्र भी हम लोग के ऊपर बहुत कृपा करते हैं। जैसे सूर्य का सन सनलाइट से हम लोग का लाइफ चलता है, जो मून का जो लाइट है, मून का लाइट से क्रॉप्स के अंदर जो रस है, जो जूस है, जूस आता है। तो वी आर इंडेबटेड बिकॉज वी डिड नॉट मेक द रेन put in this world, or we didn't have the power to control sun and moon. So everyone is controlled by Krishna. So Krishna is saying that we must do yajna for Krishna's satisfaction. तो अब एथिस्ट लोग बोल सकता है कि कृष्णा बोल रहे हैं कि यज्ञ का जो कुंड है, तो यज्ञ का कुंड जो है, this is like the mouth of विष्णु। तो हम लोग जो यज्ञ करते हैं, तो यज्ञ जो कुंड है वो विष्णु का मुख है, और जो आग होता है, जो उसमें जो आग होता है यज्ञ कुंड में, तो वो आग जो है उसको उसको भगवान के जीवा के साथ तुलना किया गया है। तो वस्तुतः जो यज्ञ का कुंड है वो स्वयं विष्णु है। तो अगर हम लोग यज्ञ का कुंड में घी डालते हैं या अन्न डालते हैं, तो वो डायरेक्ट भगवान के पास पहुंच जाता है। तो एथिस्ट लोग आपको आर्ग्यूमेंट दे सकते हैं कि अरे यज्ञ कुंड तो एक तो मेटेरियल चीज है, बना हुआ है, उसमें अगर आप कुछ डालेंगे तो वो भगवान के पास कैसे चला जाएगा, कोई कनेक्शन ही नहीं है। टू आर सेपरेट एंटिटी, यज्ञ कुंड अलग है, भगवान अलग है। तो आप यज्ञ कुंड में अगर घी डालेंगे तो वो भगवान के पास कैसे चला जाएगा? तो इसका इसका इसको आप एक उदाहरण से समझ सकते हैं कि सपोज आपको पैर में बहुत जोर का चोट लगा है, पैर में चोट लगा है, पूरा पूरा छिल गया है, खून निकल, ब्लीडिंग हो रहा है, और बहुत वो जगह उंड हो गया है। तो आपने डॉक्टर के पास गए और आपने डॉक्टर को दिखाया, तो डॉक्टर को पूछा कि यहाँ पे मेरे को चोट लगा है, तो हाउ विल आई गेट क्योर्ड? तो डॉक्टर ने आपको बोला कि ये तीन मेडिसिन लीजिए, और ये तीन मेडिसिन आप तीन दिन तक एक एक करके खाइए। तो वो जो लड़का को चोट लगा था वो बोला, अरे डॉक्टर इसको खाना है या इसको डस्ट करके घाव के ऊपर लगाना है? तो डॉक्टर बोला कि अरे डॉक्टर तुम हो कि हम हैं, आपको बोला ये दवा खाना है तो खाइए तो ठीक होगा। तो वो सोच रहा है, अरे मेरा तो चोट लगा है पैर पे, दवा अगर मुंह में खाएंगे तो पैर का चोट कैसे ठीक होगा? पर डॉक्टर बोला कि डोंट वरी, फर्स्ट यू ईट द मेडिसिन, देन यू चेक वेदर योर वुंड इज क्योर्ड और नॉट। तो वो जो लड़का है वो घर आ गया। यद्यपि उसको बहुत सारा संशय था उसका जीवन, उसका मन में, कि ये मेडिसिन खाने से क्या ठीक होगा, क्योंकि वो तो मुंह से खा रहे हैं, पैर कैसे ठीक होगा? पर वो उन्होंने जैसे एक दवा खाया, अगले दिन देखा कि उनका घाव बहुत सूख गया है, बहुत ठीक हो गया है। फिर वो जो जैसे दूसरा डोज खाया, देखा कि घाव ऑलमोस्ट क्योर हो गया है, और थर्ड डोज जैसे खाया कि दैट वुंड कंप्लीटली क्योर्ड। तो उसी तरह से जैसे मुंह में दवा खाने से इफेक्ट पांव में चला जाता है, उसी तरह से यज्ञ कुंड में अगर आप हम लोग कुछ भी यज्ञ करते हैं तो उसका रिजल्ट डायरेक्टली भगवान के पास चले जाता है। तो ये एग्जांपल से हम लोग समझ सकते हैं कि कैसे यज्ञ करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ताकि जो हम लोग को मिल रहा है उसका रिटर्न में। और कलियुग का सबसे बड़ा यज्ञ क्या है? हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। यज्ञै संकीर्तनै प्रायर यजन्ति ही सुमेधसा। सो कलियुग का यज्ञ क्या है? हरिनाम संकीर्तन की जय। तो हरिनाम संकीर्तन ही है कलियुग का यज्ञ। तो कलियुग में अगर हम लोग हरिनाम संकीर्तन करेंगे तो उसी से सारे देवता, सारे जो बड़े बड़े आचार्य हैं, भगवान विष्णु हैं, कृष्ण हैं, सब प्रसन्न हो जाएंगे अगर हम लोग हरिनाम का संकीर्तन करेंगे। संकीर्तन यज्ञ में शामिल होके एक साथ जप करेंगे, भगवान का नाम का कीर्तन करेंगे, गुण कीर्तन करेंगे, उसके माध्यम से हम लोग भगवान का यज्ञ कर सकते हैं। तो ये हो गया 3.9 से 3.15 कि कैसे यज्ञ करना चाहिए। इसके बाद 3.16 में कृष्णा क्या बोल रहे हैं कि 16 वर्ष में कृष्णा बोल रहे हैं कि आप कर्म कर रहे हैं, ठीक है काम करिए, पर आप सेंस ग्रेटिफिकेशन या इंद्रिय तृप्ति के लिए कर्म मत कीजिए। हम लोग कैसे समझ सकते हैं
कि सपोज जैसे सपोज आईटी कंपनी में कोई काम कर रहा है, ठीक है, तो वो पूरा महीना काम किया, तो आज सोचिए अब 25th हो गया, उसको 30 को सैलरी मिलेगा, तो 25th से वो प्लानिंग कर रहा है कि सैलरी मिलेगा, उसके बाद हम होटल में जाएंगे, वहां पे एंजॉय करेंगे, वहां पे जाके नॉन वेज फूड खाएंगे, चिकन खाएंगे, मटन खाएंगे, फिश खाएंगे, उसके बाद गोवा का बीच में घूमने जाएंगे. सो एवरीथिंग ही इज थिंकिंग टू एंजॉय, टू गिव प्लेजर टू हिज ओन सेंसेस. उनको कैसे आनंद मिलेगा उसका वो प्लानिंग कर रहे हैं. तो कृष्ण बोल रहे हैं कि अगर कोई अपने इंद्रिय को तृप्त करना चाहता है तो उसको दुख ही मिलेगा. विषया विनिर्वर्तन्ते निराहारस्य देहिना रसोपशम रसोवर्ज निराहा परम दुखा निवर्तते. तो सेंस ऑब्जेक्ट और सेंस अगर एक साथ आता है तो वो क्या होगा, दुख का कारण बनेगा. कृष्ण खुद बोल रहे हैं भगवद गीता में, सपोज मेरा जो जीव है, सपोज दिस जीवा, दिस इज टंग एंड सम सपोज एप्पल, एप्पल जो है वो टंग का ऑब्जेक्ट है, सेंस ऑब्जेक्ट है. तो कृष्ण बोल रहे हैं कि जैसे फूड और टंग एक साथ आएगा तो वो आपका धीरे धीरे दुख का कारण बनेगा अगर ज्यादा आप खाएंगे. नॉट रेगुलेटेड वे में खाएंगे, रेगुलेटेड वे में सेंस ग्रेटिफिकेशन इज प्रिस्क्राइब्ड इन शास्त्र. जैसे यू वॉन्ट टू ईट, यू कैन ईट इन रेगुलेटेड वे. अगर आप खाना चाहते हैं तो आप भगवान को भोग लगा के खाइए, दैट इज ऑथराइज्ड. पर आप अगर भगवान को भोग लगा के नहीं खा रहे हैं या जो खाना नहीं चाहिए, जैसे आप नॉन वेज खा रहे हैं, सो दैट इज दैट विल द कॉज ऑफ योर सेंस ग्रेटिफिकेशन. यही बोल रहे हैं कि अगर सेंस और सेंस ऑब्जेक्ट एक साथ आते हैं तो वो दुख का कारण बनते हैं. जैसे मैदा का चीज है, मैदा का चीज इज नॉट गुड फॉर हेल्थ, तो आप बहुत सारा कचौड़ी खा लीजिए या मैदा का अलग अलग चीज खा लीजिए, सो इट विल टेस्ट गुड बट इट विल क्रिएट सो मेनी स्टोमक प्रॉब्लम. सो इसी तरह से बोला जाता है, जैसे वाइन अगर कोई पिएगा तो उसका लीवर डैमेज हो जाएगा, या कोई अगर बहुत ज्यादा नॉन वेज खाएगा तो उसका किडनी लीवर खराब हो जाएगा, सो इट विल नॉट एबल टू लिव लॉन्ग. उसी तरह से कोई अगर ड्रग्स लेगा तो उसका नर्व सिस्टम डैमेज हो जाएगा. सो ऑल द सेंस ऑब्जेक्ट एंड सेंसेस व्हेन कम टुगेदर दे विल क्रिएट डिस्टरबेंस ओनली. पर अगर हम लोग कोई भी कर्म सेंस ग्रेटिफिकेशन को छोड़ के कृष्ण के प्रीति के लिए अगर कोई कर्म करेंगे, सो दैट इज कर्म योग. अगर जैसे हम देखे हैं कि अलग अलग तरह से ऑफिस में जो है सब प्लानिंग करते हैं कि कैसे हम लोग एंजॉय करेंगे, हाउ we will enjoy. तो उन लोग जैसे बहुत जन मेरे कंपनी में हम देखते हैं कि बहुत जन 10 साल से कंपनी में है, they are withdrawing big amount of salary. But अगर हम उनसे पूछते हैं कि सर you are trying to enjoy in every month, you are getting the big amount and you are planning to enjoy, you are planning to go to hotels, you are planning to go to bar, you are trying to enjoy with opposite sex, so are you satisfied, are you happy? तो उनका उत्तर हमेशा रहता है कि ना, नहीं. दो दे आर ट्राइंग टू डू सेंस ग्रेटिफिकेशन बट इंद्रिय तृप्ति, इंद्रिय का जो भोग है वो कभी भी किसी को आनंद नहीं दे सकता है. इट मे गिव टेम्पररी एंजॉयमेंट बट फॉर लॉन्ग टर्म इट विल गिव सफरिंग ओनली. कृष्ण बताते हैं कि जो सेंस ग्रेटिफिकेशन का जो ऑब्जेक्ट रहता है, सो इनिशियली और बिगिनिंग में वो आपको सुख देंगे, बट एज टाइम प्रोग्रेसेस इट विल बी द कॉज ऑफ योर मिजरी. तो जैसे हमारे ऑफिस में एक आदमी था, सो वो क्या करता था, बहुत दारू पीता था. सो ही वाज एडिक्टेड विथ वाइन और बहुत मतलब स्मोकिंग भी करता था. सो 4 साल 5 साल 6 साल सेंस ग्रेटिफिकेशन करने का कोशिश किया एंड लास्ट मंथ ही वाज डिटेक्टेड विथ किडनी फेलियर, बोथ द किडनी फेल्ड एंड नाउ ही इज एडमिटेड इन सम बिग हॉस्पिटल एंड ऑल द मनी ही अर्नड थ्रू आउट हिज कैरियर एवरीथिंग ऑलरेडी गॉन एंड नाउ ही इज आस्किंग मनी विथ ऑल ऑफ द एम्प्लॉयज एंड ऑल द एम्प्लॉयज कंट्रीब्यूटेड ए बिग अमाउंट ऑफ मनी एंड दैट ऑल्सो गॉन because his treatment is taking too much money and both the kidney have failed and now he is not able to do any work. He is completely bedridden and his life is spoiled. Why? Because he tried to do sense gratification. He is not following the injunction of Shastra.
कृष्णा कुछ बता रहे हैं और वो कुछ अलग फॉलो कर रहे हैं. दैट्स दैट दैट विल क्रिएट ए बिग डिस्टर्बेंस, बिग हैवॉक इन हिज लाइफ. बट हम लोग देख सकते हैं कि जिन लोग डिवोटी रहते हैं, डिवोटी क्या करते हैं, दे आर ऑल्सो अर्निंग मनी. कृष्णा नॉट स्पीकिंग दैट यू शुड स्टॉप वर्किंग. कृष्णा कहीं भी नहीं बोल रहे हैं कि आप कर्म करना छोड़ दीजिए, आप कर्म करिए, पर उसका जो फ्रूट है, उसका जो रिजल्ट है, उससे अटैच्ड मत रहिए, उससे आसक्त मत रहिए. तो जैसे हम लोग देखते हैं कि जैसे हम लोग को जब सैलरी मिलता है, जैसे मंथ कोई जैसे किसी मंथ में सैलरी मिलेगा, तो एक तो टैक्स रहता है, जिस टैक्स का नाम होता है TDS. TDS एक तो टैक्स है. तो आपको कुछ करने का जरूरत नहीं है. आपको जब सैलरी मिलेगा तो ऑटोमेटिक वो टैक्स डिडक्ट हो जाएगा आपके अकाउंट से. आफ्टर डिडक्टिंग दैट टैक्स अमाउंट, देन ओनली यू विल गेट द रिमेनिंग अमाउंट. सो वो पैसा ऑटोमेटिक कट हो जाता है. तो उसी तरह से अगर आपको सैलरी मिलने के बाद आप उस पैसा का कुछ अमाउंट, सपोज 10% आप अगर कृष्णा की सेवा में देते हैं, या 10% का जो पैसा है उससे आप भगवद गीता खरीद के गरीबों में बांटते हैं, या कुछ प्रसाद कुछ कोई को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, या अलग अलग जो प्रोग्राम होता है भगवान की सेवा में, तो उस प्रोग्राम में अगर कुछ डोनेशन देते हैं, तो ये भी एक तरह का TDS ही होगा. पर ये क्या होगा, ट्रांसेंडेंटल डिवोशनल सर्विस, TDS, ट्रांसेंडेंटल डिवोशनल सर्विस. तो इस तरह से आपका जो कर्म है, आप जो काम कर रहे हैं, वो कृष्णा की सेवा होगा. ये आपका सेंस ग्रेटिफिकेशन नहीं होगा. ये आपका जो आपको आप जो पैसा इनकम कर रहे हैं उससे आप सुगृहस्थी पालन कर रहे हैं, कि आप फैमिली मेंबर्स से सब बैठ के चैंटिंग रीडिंग हियरिंग करते हैं, भगवान का नाम जप करते हैं, भगवान का फेस्टिवल में आते हैं. आप जो पैसा इनकम कर रहे हैं वो पैसा से आप धाम घूमने जाते हैं, या अलग अलग तरह का भक्तों को या अलग अलग लोगों को भक्ति में लाने के लिए उनको आप हेल्प कर रहे हैं. तो यही कर्म योगा है. योगा मतलब जिससे आप अपना रिलेशनशिप भगवान के साथ जोड़ सकेंगे. तो सपोज हम चिकन खा रहे हैं, या सपोज हम बार में जा रहे हैं, तो देयर इज नो रिलेशन विद कृष्णा इन दिस टाइप ऑफ एक्टिविटीज, सो दैट इज नॉट कर्म योगा. पर अगर हम सोचिए भोग लगा के प्रसाद पा रहे हैं, सो देयर इज रिलेशनशिप विद कृष्णा, कृष्णा को भोग लगा रहे हैं. सपोज हम वीकेंड क्लास में आ रहे हैं, तो दैट इज ऑल्सो आई एम यूजिंग माई टाइम फॉर कृष्णा सर्विस, सो दैट इज ऑल्सो कर्म योगा. सो इस तरह से बताया जाता है कि कैसे कर्म योगा हम लोग कर सकते हैं. तो उसके बाद कृष्ण बताते हैं, यत यत आचरति श्रेष्ठा तत तत एवेतरो जना. सो दैट इज यद यद आचरति श्रेष्ठा तत तत एवेतरो जना. सो जो श्रेष्ठ पुरुष होते हैं, जो महान पुरुष होते हैं, महान आदमी होते हैं, तो वो जो एक्टिविटी करते हैं तो कॉमन मैन क्या करते हैं, उसको फॉलो करते हैं. जैसे कृष्ण बता रहे हैं कि आप कर्म करिए, पर कैसे करिए, एज ए ड्यूटी. सपोज आई एम टेकिंग गाइडेंस फ्रॉम महाराम प्रभु, राइट. नाउ महाराम प्रभु सजेस्टेड मी दैट यू हैव पास्ड द बीटेक एग्जाम, नाउ यू डू सम जॉब. सो व्हाई आई एम डूइंग द जॉब, बिकॉज माई शिक्षा गुरु इंस्ट्रक्टेड मी टू डू जॉब. नाउ बाई टेकिंग इंस्ट्रक्शन ऑफ माई शिक्षा गुरु, इफ आई एम डूइंग द जॉब एंड द इंस्ट्रक्शन which my Shiksha Guru is giving me while doing the job, if I am following all the instruction, then it is a Karma Yoga. Then it is not a mundane karma, it is Karma Yoga. Why? Because my fruit, I am offering it to Krishna and Guru. So I am not attached with the result of the karma. Suppose, और एक एग्जांपल से समझ सकते हैं. सपोज आप कोई कंपनी में काम कर रहे हैं, तो आपको सपोज एक वर्किंग डे में आपको मंदिर से प्रभु जी कॉल करके बोलते हैं, हरे कृष्णा, प्रभु दंडवत प्रणाम, कैसे हैं आप? हाँ, बोलेंगे हाँ अच्छे हैं. तो प्रभु जी आप क्या कल छुट्टी लेके मंदिर आ सकते हैं, मंदिर में कुछ सेवा है? तो आप बोलते हैं जी प्रभु जी, हम जरूर छुट्टी लेके आ सकते हैं. तो आपने ऑफिस से छुट्टी लिया और आ गए भगवान का सेवा करने. सो दैट इज कर्म योगा, बिकॉज यू आर डूइंग दैट कर्मा फॉर द प्लेजर ऑफ कृष्णा. तो आप ऐसा नहीं सोचे कि अरे हम छुट्टी लेंगे तो मैं छुट्टी चला जाएगा, पैसा कट जाएगा. नो, बिकॉज यू आर नॉट अटैच्ड विथ योर वर्क, यू आर अटैच्ड विथ योर गुरु एंड यू आर अटैच्ड विथ द सर्विस ऑफ कृष्णा. एंड वर्क इज ओनली एज ए ड्यूटी
to maintain the material body. So that's all. That is karma yoga. एंड यद यद आचरति श्रेष्ठ मीन्स जो महान पुरुष जो काम करते हैं तो जो नॉर्मल आदमी रहते हैं वो उसको फॉलो करते हैं. देन 22 to 25 verse 3.22 to 3.25 verse उसमें कृष्णा क्या बोल रहे हैं. सो इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वर्स है 22 to 25. तो हाँ, तो कृष्ण बोल रहे हैं कि नमे पार्थास्ति कर्तव्यम त्रिसु लोकेषु किंचन नान वप्तम वाप्तस्यम वर्त एव च कर्मणि. सो कृष्ण बोल रहे हैं ओ सन ऑफ पार्थ, देयर इज नो वर्क प्रिस्क्राइब्ड फॉर मी विद इन ऑल द थ्री प्लैनेटरी सिस्टम्स, नॉर एम आई वांट ऑफ एनीथिंग, nor have I a need to obtain anything, and yet I am engaged in prescribed duties. तो कृष्णा बोल रहे हैं कि मेरे लिए कुछ कर्म इस मेटेरियल वर्ल्ड में बना ही नहीं है. मेटेरियल वर्ल्ड का क्या, कहीं पे कृष्ण के लिए कोई कर्म नहीं है. जैसे जैसे हम लोग कंपनी में जाते हैं तो सुबह जाते ही हम लोग को काम पकड़ा दिया जाता है कि आपका ये काम है, ये काम आप कीजिए. पर हम लोग देखते हैं कि जैसे हम जहाँ पे बैठते हैं तो उस वहीं पे मेरे जो कंपनी का जो मालिक है उसका बेटा भी उसी फ्लोर में बैठता है. तो ही इज ऑल्सो ए एम्प्लॉय ऑफ द कंपनी, द सन ऑफ द ओनर ऑफ आवर कंपनी, राइट. तो जैसे हम लोग का ऑफिस का टाइमिंग है 9:30 के अंदर आपको घुसना होगा, 6:30 till 6:30 मिनिमम आपको काम करना होगा, और सम पोर्शन ऑफ टास्क कुछ काम है जो आपको असाइन किया जाएगा वो काम आपको करना ही होगा. देन ओनली यू आर एलिजिबल टू गेट द सैलरी, तभी आपको मंथ के एंड में पैसा मिलेगा. पर जो कंपनी का जो मालिक है या कंपनी का जो मालिक का बेटा है, ही इज ऑल्सो वर्किंग इन द सेम फ्लोर इन द सेम कंपनी, पर ये जो रूल और रेगुलेशन है ये उसके लिए है क्या? नहीं, क्योंकि वो 11 बजे आता है, 11:30 बजे आता है, कभी भी चाहे वो आ सकता है, और वो चाहे तो काम कर भी सकता है चाहे तो काम नहीं भी कर सकता है. उसको बोलने वाला कोई नहीं है. हम लोग को बोलने के लिए हम लोग का मैनेजर है, मैनेजर के ऊपर उसका भी मैनेजर है, पर जो मालिक का जो बेटा है उसको बोलने वाला कोई नहीं है. ही इज, और उसके लिए कोई काम ऐसा नहीं है कि वो उसको करना ही होगा. But still he is working so passionately. Why? To encourage other people that why you should work and how you should work. तो उसी तरह से कृष्णा जो है, कृष्णा के लिए कुछ भी काम नहीं है इस वर्ल्ड में या थ्री वर्ल्ड में या स्पिरिचुअल वर्ल्ड में. कृष्णा इज कॉम्प्लीटली फ्री, उनका कोई प्रेस्क्राइब ड्यूटी नहीं है, कुछ कर्म नहीं है, उनको कोई कर्म बंधन नहीं है. स्टिल कृष्णा इज वर्किंग. वाई कृष्णा इज वर्किंग? जस्ट टू सेट एग्जाम्पल. क्योंकि कृष्ण ही बोल रहे हैं कि जो महान व्यक्ति जो करते हैं उनके जो डिसेंडेंट है वो फॉलो करते हैं. अभी अगर कृष्ण ही अगर कुछ नहीं करेंगे तो मेटेरियल वर्ल्ड के सब लोग ऐसे चुपचाप बैठे रहेंगे, दे विल ऑल्सो नॉट डू एनी वर्क. तो कृष्ण ये एग्जाम्पल सेट करने के लिए कि कैसे हम लोग को कर्म करना चाहिए, वही कृष्ण दिखा रहे हैं यहाँ पे. खुद से कर्म करके, खुद से सब अर्जुन का सारथी बन गए कृष्ण, जो पूरे ओनर ऑफ द होल यूनिवर्स, होल क्रिएशन. व्हाट टू स्पीक ऑफ दिस मटेरियल वर्ल्ड, कृष्ण इज द ओनर ऑफ द स्पिरिचुअल वर्ल्ड. वो क्या कर रहे हैं, अर्जुन के रथ के सारथी बन रहे हैं. तो कृष्णा इज एक्टिंग इन हिज लाइफ दैट दिस लाइफ इज नॉट मीन्ट फॉर जस्ट सीट एंड शांति शांति शांति. नो, यू हैव टू वर्क, एंड वर्क एज प्रिस्क्राइब्ड इन द शास्त्र, वर्क एज प्रिस्क्राइब्ड बाय गुरु साधु. वॉट एवर योर गुरु इज टेलिंग यू टू डू, दैट वर्क यू शुड डू, दैट इज कर्म योगा. वॉट शास्त्र इज सेइंग टू डू, दैट यू शुड डू. इट इज नॉट दैट आई विल डू कर्म योगा but I will not follow the injunction of Shastra. That will not karma yoga. That is mandan yoga. That is not yoga. That is karma. That will make you griha medhi. That will not make you renunciate. That will not make you purified. That will entangle you more and more and more and more. So that is the problem if we don't follow the injunction of Shastra. So that's for 3.29 to 33. Then
then 3.34 to 35. So 3.34 to 35 में कृष्ण क्या कर रहे हैं? 3.34 to 35 में कृष्ण कह रहे हैं कि हम लोग को अटैचमेंट और एवर्सन दोनों से बचना चाहिए. जैसे जैसे सपोज कोई बोल रहा है कि हम काम करेंगे, कर्म करेंगे, पर उससे बहुत अटैच रहेंगे. अरे क्या होगा, मेरा जॉब चला जाएगा तो क्या होगा, मैनेजर मेरे को ऐसे क्यों बोल दिया, अरे मेरे को ये काम खत्म करना ही है, चाहे रात का 10 बजे चाहे 12 बजे, मेरे को प्रमोशन नहीं मिलेगा नहीं तो, अरे घर में मम्मी बुला रही है कि कुछ प्रॉब्लम है, मेरा तबीयत ठीक नहीं है तुम आओ, अरे नहीं हम नहीं आ सकते, मेरा बॉस बोलेगा कुछ, मेरा ये है, मेरे को प्रमोशन नहीं मिलेगा. सो दैट ऑल आर द एग्जांपल ऑफ अटैचमेंट. बहुत काम से आसक्त है, कर्म से आसक्त है. क्यों आसक्त है? क्योंकि उसको पता है कि अगर काम करेंगे तो पैसा मिलेगा, पैसा मिलेंगे तो इंद्रिय भोग कर पाएंगे. सो दैट इज द पर्पस अटैचमेंट. अगर कोई अटैच्ड है तो इसका मतलब, जैसे कोई कंपनी से अटैच्ड है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो कंपनी का भला चाहता है इसलिए वो अटैच्ड है, नहीं, वो खुद का इंद्रिय तृप्ति चाहता है. जैसे बहुत समय बहुत जन अपने पुत्र से या कोई दोस्त से अटैच्ड रहता है. क्यों रहता है? क्योंकि वो दोस्त उसको सेंस ग्रेटिफिकेशन में हेल्प करता है, इसीलिए वो अटैचमेंट रहता है. अगर कोई आपको सोचिए, सपोज आप इंद्र तृप्ति कर रहे हैं, कोई अगर आपको बार बार टोकेगा ना कि अरे ये क्यों कर रहा है, वो क्यों कर रहा है, तुम उधर क्यों खा रहा है, टाइम वेस्ट क्यों कर रहा है, तुम ये अनवांटेड फूड क्यों खा रहा है, तुम उधर उधर उसके साथ क्यों घूम रहा है, ऐसा अगर बोलेगा सो वो आपका, उससे आपका अटैचमेंट रहेगा ही नहीं. पर कोई अगर आपको इंद्र तृप्ति में हेल्प कर रहा है, जैसे आप सिगरेट पीना चाहते हैं, कोई आपको सिगरेट पीने में हेल्प कर रहा है, देन यू विल डेवलप अटैचमेंट फॉर हिम. तो आप कोई कहीं पे सोचिए गोवा घूमने जाना चाहते हैं, दो दोस्त बोला अरे हम भी आप तुम्हारे साथ चलेंगे, चलो चलो एक साथ टिकट बनाओ. सो दैट देन विल यू विल डेवलप अटैचमेंट फॉर देम. व्हाई? बिकॉज़ दे आर हेल्पिंग यू इन योर सेंस ग्रेटिफिकेशन. तो इसलिए कृष्णा इस तरह का अटैचमेंट को बहुत ज्यादा चेस्टाइज कर रहे हैं, बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि ऐसा अटैचमेंट हम लोग को नहीं रखना चाहिए जो हम लोग का मिजरी का कारण बने. तो बड़े बड़े साधु, बड़े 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 महंत, बड़े बड़े सब शास्त्र सब बोलते हैं कि जो आसक्ति है, ये जो अटैचमेंट है, आसक्ति है, चाहे वो कर्म के ऊपर ही हो या कोई इंसान के प्रति ही हो या किसी के प्रति, अगर आसक्ति बहुत ज्यादा हो भगवान को छोड़ के या डिवोशनल एस्पेक्ट को छोड़ के, अगर अदर्स कोई चीज में हमें आसक्ति हो तो वो हमारे पुनर्जन्म का कारण बनेगा. फिर से हम लोग को जन्म लेना पड़ेगा. हम लोग भरत महाराज का स्टोरी से देख सकते हैं कि भरत महाराज इतने महान योगी थे, महान साधु थे, जो भक्ति के जो चरम पर्याय है, जो आसक्ति, जो कि बहुत उच्च कोटि का स्टेज है, बहुत ही उच्च कोटि की अवस्था है जिसमें भरत महाराज पहुंच चुके थे, पर एक हरिण के बच्चे के लिए आसक्ति एक कितना तुच्छ है ना, कि ये तो हरिन का बच्चा के लिए आसक्ति हो गया. हाँ, तो ये आसक्ति इसी तरह से होता है कि ये ऑब्जेक्ट नहीं देखता कि ऑब्जेक्ट क्या है, पर तुरंत आसक्ति आ जाता है हम लोगों को. तो भरत महाराज इतने महान राजा थे, पर एक हरिन का बच्चा के ऊपर आसक्त होने के कारण उनको फिर से पुनर्जन्म लेना पड़ा. जो जो कि एलिजिबल थे भगवान के पास चले जाने के लिए, पर क्योंकि वो आसक्त हो गए हरिन के बच्चे के लिए तो उनको फिर से जन्म लेना पड़ा. इसीलिए आसक्ति फॉर आवर ओन सेंस ग्रेटिफिकेशन, इट विल डिस्ट्रॉय आवर लाइफ, इट विल रुइन आवर लाइफ. बट सेम एक्टिविटी, सेम वर्क इफ वी डू फॉर कृष्णास सेंस ग्रेटिफिकेशन, देन इट विल गिव यू इमेंस बेनिफिट, इट विल हेल्प यू इमेंसली. So that is the message of Krishna, that we should not too much attached with the work. We should make it as a duty. So that is the theme. So till now, अभी तक हम लोग जो भी discuss किए हैं, तो first third chapter में total 43 verses हैं. Let me check once. तो थर्ड चैप्टर में टोटल 43 वर्स हैं, उसमें से लास्ट क्लास में हम लोग 35 वर्स तक डिस्कस किए थे, और वही 35 वर्स अभी हम फिर से रिवाइज किए हैं, जिसमें आपको समरी मिला कि अर्जुना युद्ध छोड़ के भागना चाहते थे, पर कृष्ण उनको मना किए कि नहीं, आप अभी नहीं भाग सकते हैं, क्योंकि क्षत्रिय का कर्म है
युद्ध करना। क्षत्रिय का कर्म नहीं है कि आप सब कुछ छोड़ के हिमालय में जाके तपस्या कीजिए, तो ये हुआ। उसके बाद कृष्ण बोल रहे हैं कि सेंस ग्रेटिफिकेशन के लिए कर्म मत करो, कर्म को मेरे में अर्पण करो। कृष्णार्पणम, कृष्ण के लिए अर्पण करिए, वो बता रहे हैं सेंस ग्रेटिफिकेशन मत कीजिए। उसके बाद कृष्ण बता रहे हैं कि यज्ञ कीजिए। क्यों यज्ञ करेंगे? यज्ञ करेंगे तो देवता और भगवान संतुष्ट होंगे, भगवान संतुष्ट होंगे तो वर्षा होगी, वर्षा होगा तो क्रॉप्स आएंगे, फसल आएगा, फसल आएगा तो हम लोग वो फसल खाएंगे, तो वो फसल से हम लोग का ब्लड बनेगा, सीमन बनेगा, तो सीमन से नेक्स्ट जनरेशन आएगा, फिर उन लोग फिर से यज्ञ करेगा, तो ऐसे भगवान का संतुष्टि होते रहेगा और जो क्रिएशन है, जो मेटेरियल वर्ल्ड है, वो भी बहुत पीसफुली चलते रहेगा। उसके बाद भगवान बता रहे हैं कि यद यद आचरति श्रेष्ठ तद तद एव तरोजना, कैसे महान लोग जो फॉलो करते हैं, उस महान लोग जो एग्जाम्पल सेट करते हैं, वही कॉमन इंसान फॉलो करते हैं। इसलिए कृष्ण बोल रहे हैं कि क्योंकि यद्यपि वस्तुतः मेरे को कोई कर्म बांध नहीं सकता, वस्तुतः मेरे लिए कोई कर्म असाइंड नहीं है, बट स्टिल आई एम एंगेज्ड माइसेल्फ इन द वर्क। व्हाई? To set an example so that common man can follow. So ये बता रहे हैं, कृष्ण बता रहे हैं। तो और उसके बाद बता रहे हैं कि हम लोग को आसक्ति और विरक्ति दोनों में ही ज्यादा इंटरेस्ट नहीं होना चाहिए, हम लोग को कृष्ण की सेवा में एंगेज रहना चाहिए। आसक्ति में रहेंगे तो 500 रुपया मिलेगा तो उसको भोग करेंगे, विरक्ति में रहेंगे तो 500 रुपया मिलेगा तो उसको छोड़ के चले जाएंगे, और कृष्णा का सेवा करेंगे तो 500 रुपया मिलेगा तो उसको कृष्णा का सेवा में लगाएंगे, 500 रुपया मिलेगा तो उससे फूल गार्लैंड खरीद के भगवान के लिए फूल बंगला बनाएंगे, भगवान का ड्रेस देंगे उससे, या भगवान के लिए कुछ फूड स्टफ देंगे, भगवान के लिए और कुछ हेल्प करेंगे। सो दैट इज ऑलवेज द गोल ऑफ ए डिवोटी। सो दैट्स फ्रॉम प्रीवियस चैप्टर। सो नाउ वी विल स्टार्ट फ्रॉम 36 वर्स। सो टुडे वी विल डिस्कस फ्रॉम 36 वर्स टू 43 वर्स, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, टोटल 8 वर्सेस। तो टोटल 8 वर्स, 8 वर्स आज हम लोग डिस्कस करेंगे। So I will start with 36 verse. तो 36 verse जो है तो specially student लोगों के लिए या जिन लोग बहुत youth है उनके लिए बहुत बहुत important verse है 36 verse. आपको ये verse बहुत अच्छा से समझना है, और ये verse का जो शिक्षा है, और ये verse का जो answer, मतलब ये जो verse है 36 verse, तो ये एक question है जो अर्जुना कृष्ण को कर रहे हैं। बहुत ही सरल क्वेश्चन है अर्जुन कर रहे हैं। तो ये ऐसा एक प्रश्न है जो कि हम सारे जीवों का प्रश्न है, हम सब जीव ये जो प्रॉब्लम अभी अर्जुना कृष्ण को बोलेंगे, हम सबको वो प्रॉब्लम होता है। तो इसलिए ये जो अर्जुन का क्वेश्चन है, ये एक्चुअली हम सबका क्वेश्चन, अर्जुन ऑन बिहाफ ऑफ ऑल ऑफ अस अर्जुना इज आस्किंग दिस क्वेश्चन टू Krishna, and Krishna is giving answer to this question not only to Arjuna but to all of us, and we should take lessons from the answer of Krishna. So what is the question Arjuna is asking? So I will just recite that verse. So pehle main hum verse padhenge, uske baad aapko discuss karenge ki Krishna kya bol, Arjuna kya question kar rahe hain is verse ke madhyam se. So verse is atha kena prayukto yam पापं चरति पुरुषः अनिच्छन्नपि वार्ष्णेया बलदावी नियोजितः। सो अर्जुना उवाच, सो ट्रांसलेशन रिटन बाय श्रील प्रभुपाद। सो श्रील प्रभुपाद लिख रहे हैं कि अर्जुना सेड, ओ डिसेंडेंट ऑफ वृष्णी, ओ डिसेंडेंट ऑफ वृष्णी मतलब कृष्ण को वृष्णी भी कहते हैं, कृष्ण का और एक नाम है वृष्णी, वृषभानु, वृष्णी। सो जैसे अर्जुन का एक नाम है कौन्तेय, क्यों कौन्तेय अर्जुन का नाम है? क्योंकि वो कुंती के पुत्र है, इसलिए अर्जुन का और एक नाम कौन्तेय है। उसी तरह से कृष्ण का नाम है वृष्णी। तो अर्जुना बोल रहे हैं, ओ डिसेंडेंट ऑफ वृष्णी, बाय व्हाट इज वन इम्पेल्ड टू सिनफुल एक्ट्स इवन अनविलिंगली As if engaged by force. तो इसका तो अर्जुना क्या प्रश्न पूछ रहे हैं, अर्जुना कृष्ण को पूछ रहे हैं, माई डियर कृष्ण, आप मेरे को ये क्वेश्चन का आंसर बताइए
कि हम जो सेंस ग्रेटिफिकेशन का जो काम रहता है या जो सिनफुल एक्ट रहता है, सिनफुल एक्ट, व्हाट आर द सिनफुल एक्ट, तो शास्त्र बताता है कि सिनफुल एक्ट हुआ है मीट ईटिंग, इलिसिट सेक्स, इंटॉक्सिकेशन एंड गैम्बलिंग. दिस आर द फोर मेन पिलर्स फॉर सिनफुल एक्टिविटी. तो जो पापमय कार्य है, तो पापमय कार्य का जो चार पिलर है वो यही चार है कि मांस भक्षण करना, जुआ खेलना, परस्त्री गमन करना और नशा करना. तो ये चार मेन सिंफुल एक्टिविटी है. तो कृष्णा बोल रहे हैं कि मैं जो ये सिंफुल जो एक्टिविटी है, मैं ये सब सिंफुल एक्टिविटी करना नहीं चाहता. आई डोंट वॉन्ट टू डू दिस सिंफुल एक्टिविटी विलिंगली. अच्छे से समझिए, अर्जुन बोल रहे हैं कि आई डोंट वॉन्ट टू डू दिस सिंफुल एक्टिविटीज विलिंगली. पर ऐसा क्यों होता है कि जैसे मेरे को कोई फोर्स कर रहा है कि ये करो ये करो, जो सिंफुल एक्टिविटी है ये तुम करो, और हम कर लेते हैं. मेरे को जैसे कोई फोर्स कर रहा है सिंफुल एक्टिविटी करने के लिए. दैट इज कृष्णा इज अर्जुन इज सेइंग दैट व्हाट इज बाय व्हाट इज वन इम्पेल्ड टू सिंफुल एक्टिविटीज इवन अनविलिंगली. क्या कोई सिंफुल एक्टिविटी करना चाहता है, कर लेता है, दो ही इज डोंट वांट टू, ही इज नॉट वांट टू डू दैट सिंफुल एक्टिविटी. मतलब हम सिंफुल एक्टिविटी करना नहीं चाहते हैं. तो क्यों करना नहीं चाहते हैं? बिकॉज आई रेड शास्त्र, मेरे को शास्त्र पढ़े हैं, शास्त्र में लिखा गया है कि कोई अगर सिंफुल एक्टिविटी करता है तो वो नरक जाएगा. 26 तरह का नरक है, जैसे अलग अलग वर्णन किया गया है कि कोई अगर दारू पीता है तो दारू पीना एक सिंफुल एक्टिविटी है, तो कोई अगर दारू पीता है तो उसको नरक में गरम लोहा गला के उसको पिलाया जाता है. दैट इज द पनिशमेंट फॉर ड्रिंकिंग वाइन. तो कोई अगर मांस खाता है दूसरे जीवों का, तो नरक में उसका भी मांस वही सेम जीव खाएगा और वो मर, उसको कष्ट होगा बहुत. उसी तरह से कोई अगर परस्त्री गमन करता है, तो परस्त्री दूसरे, मतलब अदर देन हिज ओन वाइफ, इफ ही इज डूइंग एनी फिजिकल रिलेशनशिप विद अदर वुमेन, देन नरक में क्या सजा है उसके लिए? तो गरम एक तो मूर्ति रहेगा, मेटल का मूर्ति रहेगा जो पूरा आग से गरम रहेगा, और उसको जाके आपको एम्ब्रेस करना पड़ेगा. सो दैट इज सो पेनफुल. सो इस तरह का अगर हम लोग शास्त्र से सुनते हैं, और अगर सुनते हैं कि सिंफुल एक्टिविटी करेंगे तो हार्ट जो है वो प्यूरिफाई नहीं होगा, तो हम लोग कृष्ण का भक्ति नहीं कर सकते हैं. तो जिन लोग भक्ति में है उन लोग समझ सकता है कि हम लोग जब स्टार्टिंग में भक्ति में आए थे तो हम लोग भी जब ऐसे लेक्चर सुने थे तो हम लोग को ये रिपेंटेंस हुआ था कि सिंफुल एक्टिविटी नहीं करना चाहिए, मीट ईटिंग नहीं करना चाहिए, इंटॉक्सिकेशन नहीं करना चाहिए. सो दैट इज, दैट्स व्हाई अर्जुना इज सेइंग दैट आई डोंट वांट टू डू इट विलिंगली. मैं करना नहीं चाहता है हूं, पर अनविलिंगली आई एम फोर्स्ड टू डू दिस एक्टिविटीज. व्हाट इज द रीजन? जैसे मेरा एक तो दोस्त है, तो वो भी भक्ति में आया था, ऑलमोस्ट मेरे साथ साथ में भक्ति में आया था. सो I born in a vegetarian family, but he born in a non-vegetarian family. तो वो बचपन से बहुत ज़्यादा meat, fish, egg ये सब खाता था, because he didn't know that these are sinful. Because वो कभी भागवत गीता, भागवतम नहीं पढ़ा था, या किसी भी devotee के association में नहीं आया था. So he was eating all the undesired foodstuffs. पर वो जब भक्ति में आया तो उसको पता चला कि meat eating अच्छा नहीं है. तो वो क्या किया, वो मीट ईटिंग छोड़ दिया. पर एक दिन आके बोल रहा है मेरे को कि पता नहीं मेरे को क्या हुआ, एक जगह हम जा रहे थे और उधर नॉनवेज कुकिंग हो रहा था, और उसका जो स्मेल आया, उसके बाद वो स्मेल से पता नहीं मेरे को क्या हुआ, आई वॉज कॉम्प्लीटली, मतलब वो बोल रहा है कि आई वॉज कॉम्प्लीटली बिविल्डर्ड एंड माई इंटेलिजेंस वॉज लाइक डिल्यूडेड, माई इंटेलिजेंस वॉज कॉम्प्लीटली लॉस्ट. मेरे को और कुछ समझ में नहीं आया, और हमने वो नॉनवेज खा लिया. एंड वो बोल रहा है कि आई फेल्ट दैट आई डोंट वांट टू ईट दैट, बट अनविलिंगली, और समवन इज लाइक, सपोज समवन इज लाइक फोर्सिंग मी टू ईट दैट मीट,
then I saw him that words that Arjuna is asking the same question, that I don't want to do this activity, but someone is forcing me to do that activity. So that same thing is happening, that I don't want to eat meat, but like the situation is created in such a way that that mind is saying that don't eat, but senses are saying that eat, intelligence is saying don't eat, but mind is saying that no, eat, last time you eat. Same thing is happening when someone is attached with smoking or drinking. So someone is, suppose before coming to bhakti, he is attached with smoking cigarette. So it may happen that after coming to bhakti, wo cigarette pina chhod diya hai, but sometime he may smoke the cigarette. So bahut hi subtle cheez hai ki matlab हम लोग बहुत कुछ करना नहीं चाहेंगे, फिर भी सिचुएशन ऐसा क्रिएट होगा कि हम लोग वो कर्म कर बैठते हैं। जैसे बहुत जन है कि जैसे भक्ति में आने के पहले तो सबका हालत बहुत खराब ही रहता है, ब्रह्मचर्य का पालन नहीं होता है, या अलग अलग तरह से पाप कर्मों में बहुत जन एंगेज रहते हैं, बहुत सारा अलग अलग गलत गलत मूवी देखते हैं। एंड आफ्टर कमिंग टू कृष्ण कॉन्शियसनेस, आफ्टर रीडिंग द स्क्रिप्चर्स, वन मे टेक भाव दैट फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड I will not engage in any kind of illicit activity. I will not see any type of vulgar movies, or I will not engage myself in any kind of masturbation or any kind of sinful activity. But still, sometimes situation is created in such a way, senses are so much agitated, that even if we have so many knowledge, so many teachings, so many classes we have heard, but at the time we will forget everything and we will forced to engage, we will like a blind person, we will engaged in the same activity which we used to do before coming to Krishna consciousness. So that is the question Arjuna is asking, that I don't want to do the sinful activity, but situation arises in such a way that I am forced to do that activity. तो इसमें से हम लोग का फिर ये क्वेश्चन आ सकता है कि प्रभु जी अगर हम करना नहीं चाहते हैं और फिर भी ये काम हो जा रहा है, जैसे हम कुछ एक्टिविटी, जैसे हम कुछ एक्टिविटी करना नहीं चाहते हैं पर फिर भी ये काम हो जा रहा है, तो इसमें क्या मेरा फॉल्ट है क्या? इसमें तो मेरा फॉल्ट नहीं है, बिकॉज आई डोंट वॉन्ट टू डू दिस, बट स्टिल सम एक्सटर्नल एजेंट इज फोर्सिंग मी टू डू दैट एक्टिविटी। बाहर से कोई मेरे को फोर्स कर रहा है कि ये काम करने के लिए, तो एम आई गिल्टी पर्सन, शुड आई फील गिल्ट फॉर इट, एम आई रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस एक्टिविटी। सो ये माइंड बहुत तरह से ट्रिक करेगा कि अरे हम तो नहीं करना चाहते ना, अब हो रहा है ठीक है, वो तो भगवान का इच्छा से जो हो रहा है हो रहा है। सो अब हम लोग देखेंगे कि कृष्णा इस क्वेश्चन का आंसर क्या दे रहे हैं, कि क्यों फोर्सफुली ये काम हो जाता है, क्यों हम लोग करना नहीं चाहते फिर भी हमसे ये काम हो जाता है। तो इसका क्वेश्चन का आंसर कृष्णा नेक्स्ट वर्स में दे रहे हैं, जो कि है 37 वर्स। कृष्ण श्री भगवान उवाच, काम एषा क्रोध एषा रजोगुणा समुद्भवा स्वधर्मा निधनं श्रेया परो धर्म महासानो महापाप्मा विद्धि एनम इह वैरिनाम, काम एषा क्रोध एषा रजोगुणा समुद्भवा महासानो महापाप्मा विद्धि एनम इह वैरिनाम, काम एषा क्रोध एषा रजोगुणा समुद्भवा महासानो महापाप्मा विद्धिरेनम इह वैरिनाम। सो दैट इज द 37th वर्स इन आंसर ऑफ अर्जुनास क्वेश्चन। तो कृष्ण क्या बोल रहे हैं, तो ट्रांसलेशन वी विल रीड। कृष्ण बोल रहे हैं, द सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉडहेड सेड, सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉडहेड मीन्स कृष्णा, कृष्णा को सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉडहेड कहा जा रहा है। तो सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉडहेड कृष्णा सेड, क्या बोल रहे हैं कृष्णा, इट इज लस्ट ओनली। बोल रहे बाबू तुम सोच रहे हो कि ये एक्सटर्नल एजेंट करा रहा है, यू आर अनविलिंगली डूइंग दिस, बट नो इट इज नॉट अनविलिंगली, इट मे अपियर दैट इट इज अनविलिंग एक्टिविटी, सम एक्सटर्नल थिंग इज फोर्सिंग यू टू डू, बट इट इज द लस्ट,
काम, काम जो है लष्ट, जो है लष्ट ही तुमसे ये काम करा रहा है। द सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉडहेड सेड इट इज लष्ट ओनली अर्जुना विच इज बॉर्न ऑफ कॉन्टैक्ट विद द मोड मेटेरियल मोड ऑफ पैशन एंड लेटर ट्रांसफॉर्म इनटू रैथ एंड विच इज द ऑल डिवोरिंग सिनफुल एनिमी ऑफ दिस वर्ल्ड। तो कृष्ण क्या बोल रहे हैं कि रजोगुण के प्रभाव से काम उत्पन्न होता है और ये काम के प्रभाव से हम लोगों को अलग अलग सिनफुल एक्टिविटी में हम लोग एंगेज हो जाते हैं और ये जो काम है ये काम ही सबसे बड़ा शत्रु है। सो दैट इज कृष्णास आंसर। तो हम लोग इसको कैसे समझेंगे? जैसे जैसे सपोज सोचिए कोई को बहुत ज्यादा सेक्सुअल डिजायर आ रहा है तो ही डोंट वॉन्ट टू एंगेज इन एनी काइंड ऑफ सेक्सुअल एक्टिविटीज बट ही इज गेटिंग सो मच एजिटेशन इन द बॉडी दैट ही फॉल विक्टिम ऑफ सम काइंड ऑफ सेक्सुअल एक्टिविटी एंड फिर उसको लग रहा है कि अरे हम तो नहीं करना चाह रहे थे बट फिर भी मेरे को हो गया। एक्सटर्नली पता नहीं ऐसा फोर्स कैसे आया, ऐसा एजिटेशन कैसे आया, आई विलिंगली डोंट वॉन्ट टू डू दिस। बट कृष्णा बता रहे हैं कि ये क्यों हुआ है आपसे, क्योंकि ये रजोगुण का प्रभाव है। रजोगुण ही लस्ट में कन्वर्ट होता है और वो लस्ट से ही हम लोग का सिनफुल एक्टिविटी होता है। तो इसलिए सिनफुल एक्टिविटी को अगर कंट्रोल करना चाहते हैं तो हम लोग को रजोगुण को कंट्रोल करना होगा। तो जैसे हम आप लोग को एग्जांपल दिए कि कोई सेक्सुअल एक्टिविटी में एंगेज हो गया पर वो नहीं करना चाहता था, पर वो क्यों एंगेज हो गया, कृष्ण क्या कारण बता रहे हैं। तो इसका जैसे हम लोग देखते हैं कोई अगर बहुत ज्यादा मोड ऑफ पैशन का फूड खाता है, जैसे बहुत ज्यादा खट्टा, बहुत ज्यादा झाल, बहुत ज्यादा तेल मसाला या बहुत ज्यादा ओवर ईटिंग करता है, तो अगर कुछ खाना अनडाइजेस्ट रहेगा तो इट विल एजिटेट द बॉडी, इट विल हीट द बॉडी, बहुत ज्यादा बॉडी हीट होगा। आप बहुत ज्यादा अगर ऑनियन गार्लिक खाएंगे तो ये बॉडी को आपका पूरा हीट बना कर देगा, बॉडी बहुत ज्यादा हीट हो जाएगा। बहुत ज्यादा ओवर ईटिंग करेंगे तो वो आपके डाउनवर्ड पुश करेगा आपको। तो हम लोग को लग रहा है कि आई डोंट वॉन्ट टू एंगेज इन सेक्सुअल एक्टिविटी बट स्टिल आई एंगेज्ड। तो कारण क्या है? कारण कि हम लोग जो जड़ है उसमें ध्यान नहीं दिए हैं, क्योंकि जड़ क्या है? जड़ है रजोगुण। जो हम लोग जैसे अलग अलग मूवी देख रहे हैं, कोई को हिंदी मूवी देख रहा है, बहुत सारा हिंदी मूवी का डांस देख रहा है या बहुत ज्यादा अनवांटेड फूड खा रहा है, बहुत ज्यादा भगवान को ऑफर किया हुआ नहीं है ऐसा खाना खा रहा है, या जो बहुत ज्यादा मेटेरियलिस्ट पर्सन उनका एसोसिएशन कर रहा है, तो ये सब क्या करेगा? ये सब मिलके आपके बॉडी के अंदर लस्ट पैदा करेगा। तो सिनफुल एक्टिविटी हम लोग कर रहे हैं पर सिनफुल रिजल्ट कुछ अलग है पर कारण कुछ अलग है। हम लोग बहुत ज्यादा मेटेरियल पर्सन के साथ अगर मिलेंगे तो हम लोग का लस्ट पैदा होगा। तो लस्टी एक्टिविटी हम लोग करेंगे तो हम लोग सोचेंगे कि हम लोग करना नहीं चाहते थे लस्टी एक्टिविटी, पर क्यों क्यों हुआ? तो आप लस्टी एक्टिविटी करना नहीं चाह रहे थे, दैट मे राइट, बट यू हैव एसोसिएटेड विद मेटेरियलिस्ट पर्सन एंड यू हैव हर्ड सो मेनी नॉनसेंस थिंग्स फ्रॉम देम और यू हैव ईटन सो मेनी नॉन ईटेबल थिंग्स। जैसे आपको ऑनियन गार्लिक बहुत खा रहे हैं आप, तो ऑनियन गार्लिक अगर खाएंगे तो बॉडी में एजिटेशन आएगा ही आपको, तो दैट यू कैन नॉट कंट्रोल। तो आपको अगर लस्ट कंट्रोल करना है तो आपको पहले आपको फूडिंग हैबिट कंट्रोल करना पड़ेगा। अगर आप बहुत ज्यादा सोएंगे तो क्या होगा? आपको बॉडी आपका एजिटेट होगा, बहुत ज्यादा आपको सेंस एजिटेशन आएगा। अगर आपके पास कुछ काम नहीं रहेगा, जैसे आप खाली बैठे हुए हैं, आपको कुछ सेवा भी नहीं है, कुछ काम नहीं है, तो आपको माइंड अलग अलग तरह से आपको परास्त करेगा, आपको ये कराएगा वो कराएगा। तो द प्रॉब्लम इज दैट वी डोंट वांट टू एंगेज इन सिनफुल एक्टिविटी बट देन व्हाई वी शुड सिटिंग आइडल, व्हाई शुड नॉट वी एंगेज इन कृष्णा सर्विस। सो दैट मिस्टेक वी आर डूइंग दैट वी आर नॉट फॉलोइंग द शास्त्र, वी आर नॉट फॉलोइंग द प्रिंसिपल्स एंड फॉर दैट वी आर लाइक सफरिंग द बैड रिजल्ट। We are suffering by doing the sinful activity. So if we want to control the lust, then first we have to regulate our life. Without regulate our life, suppose हो सकता है कोई को लग सकता है कि अगर अच्छा खाना नहीं खाएंगे, ज्यादा फ्राइड आइटम खाएंगे, तो इसका खराब रिजल्ट मैक्सिमम क्या हो सकता है? मेरा पेट खराब होगा, बस कॉन्स्टिपेशन हो सकता है या पेट खराब होगा, अच्छा से नींद नहीं आएगा। ये मेटेरियल पॉइंट ऑफ व्यू है, बट स्पिरिचुअल पॉइंट ऑफ व्यू क्या है? अगर आप कुछ
ज्यादा फ्राइड आइटम खाएंगे या बहुत ज्यादा नॉन वेज खाएंगे तो आपके अंदर लस्ट पैदा होगा, लस्ट से एंगर पैदा होगा, एंगर से ग्रीड पैदा होगा, और लस्ट एंगर ग्रीड ये तीन चीज तीन मेन गेट है जिससे आप आसानी से नरक की तरफ चले जाएंगे, हेल के हेल में घुस जाएंगे। लस्ट एंगर ग्रीड दीज आर द मेन थ्री गेट्स टुवर्ड्स हेल। एंड हाउ दिस विल कम, सिंपल थिंग, जस्ट वी हैव नॉट कंट्रोल्ड आवर सेंसेस। इसलिए सुनने में बहुत आसानी लगता है, जैसे हम शास्त्र भगवान क्या बोल रहे हैं कि हम लोग को जो खाना पीना या सोना है सब चीज रेगुलेट होना चाहिए, एवरीथिंग शुड बी रेगुलेटेड, नॉट ओवर ईटिंग, नॉट लेस ईटिंग, नॉट ओवर स्लीपिंग, नॉट लेस स्लीपिंग, बिकॉज ये सुनने में छोटा चीज लग सकता है बट इट्स एंड रिजल्ट विल बी वेरी क्रूशियल, वेरी इट विल डिस्ट्रॉय योर लाइफ। सो दैट्स व्हाई वी शुड फॉलो द शास्त्र। So that is the answer Krishna is saying that this is lust. तो अगर फिर आपको लग सकता है कि अगर लस्ट कैसे पता चलेगा कि ये लस्ट ही है, मेरे को तो अभी कुछ नहीं लग रहा कि मेरे अंदर लस्ट है, तो कैसे समझेंगे कि मेरे अंदर लस्ट है, या ये जो मेरे से जो सिनफुल काम हो रहा है ये लस्ट के कारण ही हो रहा है, कैसे समझेंगे? तो कृष्ण बता रहे हैं कि ये जो लस्ट है, लस्ट ग्रॉस फॉर्म में नहीं रहेगा। समझ में आ रहा है ना? जैसे आपको सोचिए बॉडी में कुछ उंड हुआ है, कुछ घाव हुआ है, या बॉडी कट गया है, तो आप हाथ मेरा ये हाथ में कहीं पे कट हो गया, कुछ चाकू से कट गया है, तो हम देखेंगे तो ये कट मेरे को दिखाई देगा, उंड दिखाई देगा, तो आई कैन वाइंड बैंड, आई कैन पुट सम बैंडेज और समथिंग, आई कैन जस्ट गिव सम फर्स्ट एड, बिकॉज इट इज ग्रॉस डिजीज। बस बट जो लस्ट है, लस्ट ग्रॉस डिजीज नहीं है, ये सटल है, इसको समझना बहुत मुश्किल है कि ये लस्ट है या नहीं है। तो कृष्णा तीन तरह से बता रहे हैं कि लस्ट कैसा रह रहा है। लस्ट बोलते हैं धूमे ना व्रियते बहिनीर, जैसे बोलते हैं तीन तरह से, जैसे आप स्लाइड में देख सकते हैं यहाँ पे, जैसे जो स्मोक रहता है, स्मोक आग को ढक देता है, अगर धुआं बहुत रहेगा तो आग नहीं आ पाता है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि वहां पे आग नहीं है। जैसे एक तो एग्जाम्पल दिया जाता है, सपोज आप एक तो पॉट में थोड़ा पानी लेके आग के ऊपर बैठा दीजिए, ठीक है, तो आग जलाएं, तो थोड़ा, पर जैसे आग जलाएं वो आग बुझ गया पर धुआं, बहुत धुआं पैदा हो रहा है, उसमें थोड़ा थोड़ा आग है पर आग दिखाई नहीं दे रहा है, तो आप सोच रहे आग तो है नहीं, पर आप थोड़ा देर बाद पानी में हाथ दिए तो देखे पानी तो थोड़ा थोड़ा गर्म हो गया है, तो आप अगर ये सोचेंगे अरे यहाँ पे तो आग नहीं था, ओनली धुआं था, फिर ये पानी कैसे गर्म हुआ, कैसे गर्म हुआ, आग तो था ही नहीं। उसी तरह से हम लोग सोचते हैं मेरे अंदर तो लस्ट है नहीं, फिर भी हम हमारे साथ ये सिनफुल एक्टिविटी क्यों हो गया, तो वहां पे क्या आग नहीं था क्या? वहां पे आग था, अभी स्मोक दिख रहा है, पर जैसे ही स्मोक हट जाएगा वैसे ही वहां पे आग आ जाएगा, अभी आग दिख नहीं रहा है पर आग आग, fire is present. Similarly, we are not able to see the lust within ourselves, but that does not mean that lust is not present in our heart. Lust is present in our heart, and that the lust is the entity. Lust is that cause which is like inspire us to do all kind of sinful activities. तो भगवान और एक example दे रहे हैं कि जैसे mirror है, mirror में अगर बहुत धूल जमा हुआ रहेगा तो आपके अपना फेस देख सकते हैं, नहीं देख सकते हैं, उसी तरह से हमारा जो फेस है वो अगर लस्ट है तो जो मिरर का जो डस्ट है वो लस्ट के ऊपर कवरिंग है, वो मिरर का जो डस्ट है उसके कारण हम लोग हमारे अंदर जो लस्ट है उसको समझ नहीं पा रहे हैं, उसको देख नहीं पा रहे हैं, इसीलिए जो क्रिटिकल सिचुएशन है या जब डेंजरस सिचुएशन है उसी समय में लस्ट अपना रूप धारण करेगा। लस्ट ऐसे चुपचाप स्मॉल टिनी बॉय एकदम साइड कॉर्नर साइड एकदम हार्ट का कॉर्नर में एकदम हल्का से रहेगा, आपको समझने में भी नहीं देगा कि वो लस्ट है, एकदम चुपचाप इनएक्टिव रहेगा, पर व्हेन एज सून एज यू विल गो आउट ऑफ द एसोसिएशन ऑफ डिवोटीज इमीडिएटली इट विल मैनिफेस्ट, इट विल कम इन हिज ओन फॉर्म। जैसे बहुत सारा मूवी आप देखेंगे कैसा होता है ना कि जो विलेन रहता है वो समझ में नहीं आएगा कि कौन विलेन है, आप जो विलेन है वो ऐसे प्रिटेंड करेगा पूरे थ्रू आउट द मूवी कि वो सबसे अच्छा इंसान है, वो सबसे बड़ा हीरो है, पर जब क्रिटिकल सिचुएशन आएगा
तब वो विलेन अपना असली रूप दिखाएगा कि वो विलेन है। उसी तरह से जो लस्ट है वो ऐसे बहुत अच्छा रहेगा, जैसे आप डिवोटी, आप अगर आप सोचे 10 डिवोटी के साथ रोड में जा रहे हैं और रोड में बहुत सुंदर एक लड़की पार हो रही है, तो आप चाहेंगे भी तो आप उसके तरफ नहीं देखेंगे, बिकॉज यू आर गाइडेड बाई सो मेनी डिवोटीज। अगर आप चाहेंगे भी तो आपको सिगरेट पीने का मन कर रहा है, यू कांट स्मोक सिगरेट बिकॉज यू आर इन द एसोसिएशन ऑफ डिवोटी एंड यू आर गाइडेड बाई द डिवोटीज। सो दैट लस्ट विल नॉट मैनिफेस्ट, लस्ट जो है वो कभी मैनिफेस्ट हो ही नहीं पाएगा। बट एज सुन एज यू आर अलोन इन द रोड इन द मिड्स ऑफ द स्ट्रीट, बिजी स्ट्रीट, देन यू जस्ट चेक योर हार्ट दैट हाउ योर आईज आर रोमिंग टू ऑल द ऑपोजिट सेक्स पर्संस एंड हाउ योर सेंसेस आर एजिटेटिंग टू ईट पकोड़ा, ईट भज्जी एंड ईट दिस, ईट दैट, ईट नॉन ऑफर्ड फूड। सो लस्ट विल मैनिफेस्ट when you are alone in a room, you are alone in a street, so that then lust will work. So why and other time how lust will be there, lust is in the form of a dust in the mirror, like, or like a smoke in the fire, or like the embryo in the womb. So these are the three examples which Krishna speak in the Bhagavad Gita to describe the position of lust, to describe the characteristics of the lust. जो काम है, काम किस तरह से बॉडी में रहता है, ये तीन तरह से, स्मोक, फायर इन द स्मोक, योर फेस इन द डर्टी मिरर एंड एम्बायरो इन द ओम्ब, तो इस तरह से लस्ट रहता है। दैट इज द 38th वर्स विच कृष्णा स्पीक। सो देन इन 39 वर्स, सो वी हैव टोटल 43 वर्स, नाउ 39 वर्स, तो 39 वर्स में फिर कृष्णा क्या बोल रहे हैं, आवृतम ज्ञान मेतेन ज्ञानिनो नित्य वैरिना काम रूपेन कौन्तेय दुष्पुरनेन अनलेन च। सो कृष्णा इज सेइंग दैट डज द वाइज लिविंग एंटिटीज प्योर प्योर कॉन्शियसनेस बिकम्स कवर्ड बाय हिज इटर्नल एनिमी इन द फॉर्म ऑफ लस्ट व्हिच इज नेवर सेटिस्फाइड एंड व्हिच बर्न्स लाइक फायर। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे हम आपको बताते हैं, जैसे सपोज आप अकेले ट्रेन में जर्नी कर रहे हैं, ठीक है, अब ट्रेन में सपोज ऐसा कुछ आइटम सेलिंग कर रहा है कि जो आपको नहीं खाना चाहिए या जो अच्छा नहीं है, बट इट इज वेरी टेस्टी एंड यू हार्ड दैट यू शुड नॉट ईट, मे बी इट इज मेड ऑफ सम नॉन वेज आइटम। तो सपोज समझ लीजिए कुछ नॉनवेज आइटम का, कुछ नॉनवेज चीज का बना हुआ कुछ आइटम, फ्राइड आइटम है जो ट्रेन में सेल हो रहा है और आप अकेले ट्रेन में है, तो आप जब सोचिए आप कृष्ण कॉन्शियसनेस का एक दो क्लास अटेंड किए हैं, थोड़ा बहुत थोड़ा फिलोसॉफी आपको पता चला है, नॉट टोटली बट लिटिल बिट फिलोसॉफी यू नो। नाउ कृष्ण क्या बोल रहे हैं, आवृतम ज्ञानम एतेन। तो सपोज कोई नया लड़का है, वो वॉइस में आया है, एक दिन नाइट स्टे किया, क्लास सुना, तो उसको कुछ नॉलेज हुआ। कुछ नॉलेज क्या हुआ कि मेरे को ये काम नहीं करना चाहिए, दीज आर सिनफुल एक्टिविटी। नाउ ही बोर्डेड वन ट्रेन एंड प्रीवियसली ही यूज्ड टू ईट नॉनवेज आइटम। नाउ जब नॉनवेज आइटम फिर से आएगा तो क्या होगा कि दो चीज होगा, एक तो है कृष्ण, ये सब कृष्ण बोल रहे हैं गीता में, ये कोई मतलब सो कॉल्ड एग्जांपल्स नहीं है, ये सब गीता का एग्जांपल है। मैं गीता में ये सब पॉइंट को एस्टेब्लिश किया गया है कि जैसे आप ट्रेन में आप जा रहे हैं तो आप थोड़ा सा नॉलेज आपके पास है कि ये सिंफुल एक्टिविटी नहीं करना चाहिए, ये सब नहीं खाना चाहिए, बट एज सुन एज यू बोर्डेड द ट्रेन एंड इफ यू आर previously attached with eating non-veg, then when people will come, bada bada bhajji le lo, immediately first thing what will happen, abritam jnanam etena, your knowledge will be covered, abaran pad jayega, your knowledge will be covered, now you will forget that what to eat, what not to eat. This is one point. Then Krishna is saying kama rupena kaunteya duspurane analena cha। उसके बाद क्या होगा, सपोज आपको थोड़ा अगर इंटेलिजेंस रहेगा भी तो आपको माइंड क्या बोलेगा कि भाई लास्ट टाइम, दिस इज द लास्ट टाइम इन योर लाइफ यू ईट एंड इट इज लास्ट, इसके बाद से कभी नॉनवेज की तरफ तुम आंख उठा कर भी मत देखना, आज तुम जिंदगी का लास्ट नॉनवेज खा लो, आप कल से तुम सब कुछ छोड़ के साधु बन जाना, दिस इज द लास्ट टाइम यू ईट।
और माइंड आपको बोलेगा एंड यू विल ईट. डू यू थिंक दैट इफ वी एक्ट लाइक दिस दैट दिस इज लास्ट टाइम आई विल डू देन आई विल नेवर डू, विल इट वर्क? कभी ऐसा काम करेगा? नेवर इन योर लाइफ. यू कैन मैच, यू कैन चेक. अगर ऐसा माइंड आपको बोल रहा है कि आज ये लास्ट है, आज कर लो, इसके बाद सर कभी नहीं करूंगा, सो दैट इज द बिगेस्ट ट्रैप ऑफ माया, क्योंकि वो आपको फिर से जलाएगा. ये जो माया है, ये जो इंद्रिय तृप्ति का जो ऑब्जेक्ट है, ये आपको बहुत जलाएगा. इट विल मेक यू बर्न लाइक एनीथिंग. अंदर से आपको बहुत जलाएगा, आपको आपको अलग अलग तरह से क्या करेगा कि बिविल्डर्ड करेगा कि लास्ट है, ये कर लो, इसके बाद फिर से नहीं करना, यही लास्ट है. सो और कृष्णा बोल रहे हैं अगर आप एक बार करेंगे, सो इट इज लाइक पुटिंग घी इन द फायर. जैसे आपको कुछ ऊंड है, थोड़ा आपको खुजली हो रहा है, तो आप देखिएगा अगर थोड़ा सा खुजली करेंगे तो और ज्यादा खुजली करने का मन करेगा, और ज्यादा खुजली करेंगे तो वो धीरे धीरे एक बड़ा घाव बन जाएगा. तो इसी तरह से वी शुड नॉट एक्ट. जैसे एक तो उदाहरण है, जैसे इम्पेल्ड और कॉम्पेल्ड, दो वर्ड है, इम्पेलिंग और कॉम्पेलिंग. जैसे सपोज आप ट्रेन में जा रहे हैं, कोई कुछ खाना बेच रहा है, सपोज कोई पकौड़ा बेच रहा है, ठीक है, तो आपको बोल रहा है कि पकौड़ा ले लो, आप सीट में बैठे हुए हैं. अच्छा से ये एग्जांपल समझिए, तो आपका माइंड आपको बोल रहा है कि पकौड़ा खा लो, दैट इज इम्पेलिंग, दैट द वेंडर आल्सो इम्पेलिंग यू टू ईट दैट बड़ा. बट कॉम्पेलिंग मीन्स एक्टिंग, आप उसको एक्ट कर रहे हैं, आपको माइंड बोल रहा है खा लो, आप खा लिए, दैट इज कॉम्पेलिंग. क्योंकि फूड वेंडर जो है, फूड वेंडर आपको इम्पेल कर सकता है. कैसे? वो आपको बोलेगा ये ले लो, वो ले लो, अलग अलग चीज आपको दिखाएगा, अच्छा अच्छा चीज, ये इम्पेल करेगा. पर वो आपको आपका मुंह खोल के जबरदस्ती आपको वो भजिया जो है आपका मुंह में नहीं घुसा सकता है. दैट्स ओनली पॉसिबल इफ यू वॉन्ट टू ईट, देन ओनली यू विल ईट. सिमिलरली माया आपको अलग अलग ट्रैप दिखा सकता है कि ये ले लो, ये ले लो, ये मूवी थोड़ा देख लो, ये कर लो, इधर घूम लो, उसके साथ बात कर लो, ये गंदा बुक पढ़ लो, ये थोड़ा कर लो, ये खा लो, ये पी लो, आज लास्ट सिगरेट पी लो. सो दैट्स आर इम्पेलिंग ऑफ माया, दैट इज इम्पेलिंग ऑफ माया. एंड इफ वी एक्ट देन इट इज कॉम्पेलिंग. सो इम्पेलिंग इज नॉट रॉन्ग, बिकॉज माया विल गिव यू सो मेनी डिफरेंट टाइप ऑफ थिंग्स. ये माया का काम है, माया अपना काम करेगी, बट इफ यू एक्ट देन यू डिफीट योर लाइफ, यू विल डिफीटेड इन योर लाइफ. सो दैट्स व्हाई वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट ऐसा नहीं कि हम लोग भक्ति करेंगे तो माया का एल्यूरमेंट चला जाएगा. माया's एल्यूरमेंट विल बी ऑल द टाइम टिल योर लास्ट ब्रीथ, माया विल बी देयर. बट वेदर टू एक्ट और नॉट, दैट इज इन योर हैंड. आपको माया का एक्टिविटी में एक्ट करना है या नहीं, दैट इज वो आप डिसाइड कर सकते हैं कि हाँ हम करेंगे एक्ट, हम नहीं करेंगे. तो दैट यू कैन डू, दैट इज आवृतम ज्ञानम एतेना ज्ञानिनो नित्य वैरिना. जो ज्ञानी पुरुष रहता है उनका भी ज्ञान ढक जाता है लष्ट के सामने. लष्ट उतना आसान चीज नहीं है, लष्ट बहुत डेंजरस चीज है. इसको हम लोग को कभी भी आसानी से या चीपली नहीं लेना चाहिए, क्योंकि कृष्ण खुद बोल रहे हैं ज्ञानिनो नित्य वैरिना. जो ज्ञानी बहुत लर्नेड पर्सन है उसका भी इंटेलिजेंट ढक जाता है. हम लोग तो अभी कुछ दिन पहले भक्ति शुरू किए हैं, तो हम लोग अपना बारे में क्या बताएं. तो दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दैट इट इज नॉट इजी टू कंट्रोल द लस्ट. सो इसके लिए हम लोग को प्रॉपर गाइडेंस में भक्ति करना पड़ेगा, दैट इज इंपॉर्टेंट. देन नेक्स्ट वर्स, नेक्स्ट कृष्णा इज सेइंग दैट तो अब लष्ट से बचने का उपाय कृष्ण बता रहे हैं कि कृष्ण बोल रहे हैं कि ये जो कैरेक्टरिस्टिक्स है बॉडी का जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, इसको हम लोग तीन पार्ट में तोड़ सकते हैं. सबसे लोअर है सेंसेस. तो सेंसेस क्या है? डल मैटर है. ये सेंस से हायर है माइंड, और माइंड से हायर है इंटेलिजेंस. तो कोई अगर अपना इंटेलिजेंस को शार्पन करेगा, इंटेलिजेंस को स्ट्रॉन्ग करेगा, तो बाय दैट इंटेलिजेंस ही कैन कंट्रोल हिज माइंड. इंटेलिजेंस से माइंड उसका कंट्रोल होगा, और माइंड से सेंस कंट्रोल होगा, और इसी तरह से वो लस्ट को
कंट्रोल कर सकता है. दैट इज कृष्णा इज सेइंग दैट बाय कंट्रोलिंग द इंटेलिजेंस एंड माइंड यू कैन कंट्रोल द लस्ट. दैट श्लोक हम दिखा रहे हैं. इंद्रियानि प्रणय आहुर इंद्रियेभ्य परम मनः मनसस्तु परबुद्धिर् यो बुद्धे परतस्तु सः. सो दैट इज द वर्स दैट कृष्णा इज सेइंग दैट द वर्किंग सेंसेस आर सुपीरियर टू डल मैटर. डल मैटर मतलब जो जो डल मैटर है जैसे जैसे पेड़ पौधे या जैसे अलग अलग बुक कॉपी पेन. सो दे आर ऑल डल मैटर. कंप्यूटर लैपटॉप सो दीज आर ऑल डल मैटर. एंड नॉट ट्रीज आर लाइक हायर देन डल मैटर बट स्टिल बिकॉज दे आर नॉट एबल टू डू एनी एक्टिविटी सो दे आर ऑल्सो कंसिडर्ड एज अ डल मैटर ओनली. सो कृष्णा सेइंग दैट सम डल मैटर सो सेंसेज आर हायर देन डल मैटर एंड माइंड इज हायर देन द सेंसेस. जैसे बताया कि माइंड सेंस से हायर है. इंटेलिजेंस इज स्टिल हायर देन द माइंड एंड द सोल इज इवन हायर देन द इंटेलिजेंस. सो सेंसेस से हायर है माइंड, माइंड से हायर है इंटेलिजेंस और इंटेलिजेंस से हायर है सोल. उसके बाद कृष्णा क्या बोल रहे हैं. एवं बुद्धे परं बुद्ध्वा संस्तभ्यात्यमानं आत्मना जाहि शत्रुं महाबाहो कामरूपं दुरासदम. Thus knowing oneself to be transcendental to the material senses, mind and intelligence, O mighty armed Arjun, one should steady the mind by deliberate spiritual intelligence, Krishna consciousness, and thus by spiritual strength conquer this insatiable enemy known as lust. तो यहाँ तो आज का जो सेशन ये लास्ट वर्ड्स था तो इससे अब कंक्लूड होता है कैसे कि कृष्ण पहले स्टार्ट कैसे हुआ था आज का डिस्कशन कि अर्जुन क्वेश्चन कर रहे हैं कि मैं सिंफुल एक्टिविटी करना नहीं चाहता फिर भी सिंफुल एक्टिविटी मेरे से हो जा रहा है इसका कारण क्या है. तो कृष्ण क्या बता रहे हैं इसका कारण क्या है. इसका कारण है लस्ट. लस्ट के कारण सिंफुल एक्टिविटी हो रहा है. अब लस्ट क्यों आ रहा है उसका कारण क्या बताए. काम ऐसा क्रोध ऐसा रजोगुण समुद्भव. तो बोल रहे रजोगुण के प्रभाव से काम का विस्तार होता है. काम आता है रजोगुण के प्रभाव से. उसके बाद बोल रहे हैं फिर रजोगुण के प्रभाव से अगर काम आता है तो काम हम लोग को दिखता क्यों नहीं है या काम को हम लोग को समझ में क्यों नहीं आता है कि ये लस्ट के कारण हो रहा है. तो उसका आंसर कृष्ण क्या दे रहे हैं कि ये जो लस्ट है ये तीन तरह से ये मतलब आवृत रहता है लाइक हिडन रहता है. किस तरह से हिडन रहता है कृष्ण तीन एग्जाम्पल दे रहे हैं कि जैसे स्मोक के अंदर फायर हिडन रहता है. जैसे जो डस्ट है मिरर का जो डस्ट है उसके कारण हम लोग अपना फेस नहीं देख पा सकते हैं. या जो प्रेग्नेंट लेडी रहती है तो प्रेग्नेंट लेडी के अंदर जो चाइल्ड रहता है तो वो जो मदर का जो उम्ब है उससे ढका हुआ रहता है देख नहीं पाते हैं. सो इस तरह से थ्री एग्जाम्पल कृष्णा गेव. तो ये तीन एग्जाम्पल से हम लोग समझ सकते हैं कि लस्ट कैसे ढका हुआ रहता है. तो फिर कृष्ण क्या बोल रहे हैं. लस्ट ढका हुआ रहता है पर क्या होता है कभी कभी ये मैनिफेस्ट भी होता है. तो कैसे मैनिफेस्ट होता है. तो कृष्ण बोल रहे हैं कि आवृतम ज्ञानम एतेना ज्ञानीनो नित्य वैरिना काम रूपेण कौन्तेय दुष्पूरण अनलेन च. तो जो ज्ञानी पुरुष रहते हैं ज्ञानी पुरुष के लिए भी ये मतलब ये काम बहुत सताता है उनको बिविल्डर्ड करता है. उनका जो ज्ञान है ज्ञान को पूरी तरह से कवर्ड कर देता है. तो ज्ञान को कवर्ड करने के बाद क्या होता है तो वो जो लस्ट में फंस जाते हैं उनका हृदय जलते रहता है हमेशा. तो उसके बाद कृष्णा बताएं कि लस्ट क्यों आता है और लस्ट से क्या क्या प्रॉब्लम होता है. उसके बाद जो 41-43 है 41, 42, 43 लास्ट जो तीन वर्ष है लास्ट तीन वर्ष में कृष्ण सॉल्यूशन दे रहे हैं. क्या सॉल्यूशन दे रहे हैं कि लस्ट से हम लोग कैसे बच सकते हैं. तो कृष्ण क्या बोल रहे हैं कि बाय कंट्रोलिंग द इंटेलिजेंस वी कैन कंट्रोल द माइंड बाय कंट्रोल द माइंड वी कैन कंट्रोल द सेंसेस. तो अब क्वेश्चन है कि इंटेलिजेंस को कैसे कंट्रोल करेंगे. तो वही प्रभुपाद जी लिख रहे हैं कि अगर हम लोग कृष्ण कॉन्शियस
लिटरेचर पढ़ेंगे, जैसे प्रभुपाद बहुत सारी किताबें लिखे हैं, तो हम लोग अगर प्रभुपाद जी की किताबें पढ़ेंगे रेगुलर बेसिस में और भगवान का नाम का जप करेंगे, देन आवर इंटेलिजेंस विल बिकम स्ट्रॉन्गर। अदरवाइज अगर हम लोग सोचेंगे कि सिर्फ मेरे को पैसा इनकम करना है, अलग अलग तरह से कामना वासना कामना और वासना है जो हृदय का, उसको चरितार्थ करना है, उसको फुलफिल करना है, देन आवर लाइफ विल टोटली स्पॉइल। तो आप हम लोग सोचते हैं कि आई वॉन्ट टू एंजॉय, बट इन मेटेरियल वर्ल्ड ऑल द लिविंग एंटिटी वॉन्ट टू एंजॉय। और सबसे प्रोमिनेंट एंजॉयमेंट क्या है मेटेरियल वर्ल्ड का? लस्ट और सेक्स। सो अगर कोई लस्ट या सेक्स डिजायर से बच सकता है, सो ही कैन बी सक्सेसफुल इन स्पिरिचुअल लाइफ। ओनली वन कैन एंगेज इन लाइक प्रेस्क्राइब्ड वे, इलिसिट वे ही शुड गिव अप। सो आज मैं एक राधेश्याम प्रभु का लेक्चर सुन रहा था, तो राधेश्याम प्रभु लस्ट के बारे में बताते हैं कि कैसे लस्ट इज वेरी वेरी डेंजरस। तो एक कॉरपोरेट, बहुत बड़ा कॉरपोरेट का मतलब कॉरपोरेट का मैनेजर था, सो ही वाज लाइक वेरी वेरी रिच पर्सन, बहुत अमीर आदमी था, और वो जो सिटी है सिटी में रहता था, तो ही अर्नड लॉट्स ऑफ मनी। एंड वन फाइन नाइट ही हैव डिसाइडेड दैट, एक रात था, तो रात में शाम मतलब शाम को ऑफिस किया, तो उनको लगा कि आज रात मैं कोई होटल में रहूंगा एंड आई विल एंजॉय इन द होटल। तो वो क्या किया, रात को एक बहुत बड़ा जो होटल था वहाँ सिटी में, सिटी नियर बाई प्लेस, तो बहुत बड़ा एक तो फाइव स्टार होटल था, तो फाइव स्टार होटल में क्या हुआ, वो एक तो रूम बुक कराए, तो बहुत कॉस्टली रूम था, लाइक इट इज लाइक 20,000 rupees पर नाइट, वो एक रात का 20,000-30,000 rupees, सो दैट मच कॉस्टली रूम इन दैट होटल। सो ही बुक दैट रूम, एंड वो क्या बात किया, वो बात किया कि हम जब रूम में रहेंगे मेरे लिए बहुत अच्छा अच्छा खाना जूस भेज देना, देन नाइट आई वॉन्ट टू एंजॉय विद सम ऑपोजिट सेक्स, सो प्लीज सेंड सम वुमेन इन द नाइट टाइम। तो इस तरह से वो जो होटल का जो मालिक था उससे बात किया, तो ही फर्स्ट गॉट द फूड एंड ही एट द फूड, ही ड्रिंक सम वाइन, and night time when that hotel person send a woman to his room, and when the woman entered the room, both the woman and the person both surprised and both become very very ashamed. Do you know that what is the reason? Because the girl which entered into the room of that person, she is none other than his own daughter. So that is the situation of this material world. पिता भी भोग करना चाहता है और बेटी भी भोग करना चाहती है, सो दैट सिचुएशन अराइजेस इन बिग सिटी। सो लाइक वुमेन आर सेलिंग देयर बॉडीज इन अमाउंट इन टर्म्स ऑफ लिटिल मनी, सो दैट इज वेरी वेरी डिग्रेडेड लाइफ, बिकॉज ह्यूमन लाइफ इज नॉट 50,000 years, वी कैन लिव ओनली 50 years, एंड दो देयर विल बी एजिटेशन, सो वी हैव टू नो द आर्ट ऑफ कंट्रोलिंग द एजिटेशन। ऐसा नहीं कि हम लोग को एजिटेशन नहीं आएगा, अलग अलग इंद्रियों का बेग नहीं आएगा, अलग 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 तरह का चैलेंजेस नहीं आएगा, नो दैट विल कम, बट इन कृष्णा कॉन्शियसनेस वी शुड नो द आर्ट हाउ टू रेजिस्ट, हाउ टू कंट्रोल। जैसे सपोज कोई बाइक लेके जा रहा है और बहुत तेजी से झड़ आ रहा है, तो वो क्या करेगा, वो क्या झड़ के ऑपोजिट में अगर जाने का कोशिश करेगा ना, तो ही कैन नॉट गो फार। वो झड़ क्या करेगा, जो बहुत तेजी से जो हवा, तेज हवा जो चल रही है, वो क्या करेगा, वो इंसान को बाइक के साथ गिरा देगा। पर अगर वो क्या करेगा, वो अगर किसी पेड़ के नीचे बाइक को लेके थोड़ा देर रुक जाएगा, तो क्या होगा, सब्सिक्वेंटली दैट एयर विल पास एंड द एटमोस्फियर विल बी क्लीन एंड ही कैन गो फॉरवर्ड। उसी तरह से जो लस्ट है या जो सेंसुअल एजिटेशन है, वो कभी कभी बहुत तेजी से आता है, कभी कभी अचानक से आता है, कभी कभी बहुत तेजी से आता है, पर हम लोग को क्या करना है, उसके अगेंस्ट में नहीं जाना है, उसको लस्ट को प्रूफ नहीं करना है कि आई एम बियॉन्ड यू, आई एम ग्रेटर देन यू, नहीं, अदरवाइज यू विल बी और वी विल बी डिफीटेड विद द लस्ट। व्हाट वी शुड डू, वी शुड इमीडिएटली
take some time. We should be rest in the tree. Like how we can rest in the tree? We can immediately read some shastra. Immediately we can recite some verse. Immediately we can remember verse from Bhagavad Gita, verse of the lectures which we have heard so far, or we can chant the holy name of the Lord. We can remember Krishna. So in this way we can control the agitation of the senses. So that is the process which Krishna is saying, sharpen the spirit intelligence. By sharpen means agar buddhi ko tikhna karenge, buddhi ko agar sharp karenge, so us sharp buddhi se hum log kya kar sakte hain, isko matlab ye jo kaam hai, ye jo lust hai, lust ko कंट्रोल कर सकते हैं. और अगर कोई लस्ट को कंट्रोल कर दिया, सो देयर इज नथिंग टू डिफीट. इफ समवन कैन लाइक इफ समवन कैन गेट विक्ट्री ओवर द लस्ट. लाइक एक एग्जांपल दिया जाता है कि कैसे लस्ट कैसे काम करता है. लस्ट कैसे ये मतलब बहुत आसानी से आप लोग समझ सकते हैं, क्योंकि ये सबके साथ ही होता है और शास्त्र भी इसके बारे में बताते हैं. जैसे हम अजामिल का स्टोरी देख सकते हैं, तो लस्ट में तीन चीज काम करता है, सीइंग, फीलिंग, विलिंग. सपोज हम लोग आंख से कुछ ऐसा कुछ देखें विच इज नॉट गुड, तो कुछ खराब दृश्य हम लोग अगर देखें तो आंख में देखें, उसके बाद उस ये सीइंग हो गया. सीइंग के बाद क्या होगा, वो फीलिंग होगा. जैसे आप कुछ खराब दृश्य देखें, उसके बाद आप आंख बंद करके अगर उसके बारे में सोचेंगे, सो इट विल मेक गिव सम फीलिंग्स इन योर बॉडी. तो ये आपको कुछ फील कराएगा, और जब आप वो चीज फील करेंगे, देन व्हाट यू विल थिंक, यू विल लाइक इट इज विलिंगनेस कम टू डू दैट एक्टिविटी. सो दैट इज विलिंग. सो सीइंग, फीलिंग and willing. So this is the way which lust work. पहले आपको दिखाएगा कुछ, then आपको feel कराएगा, then आपसे willing कराएगा, then आप वो activity कर बैठेंगे. तो same thing happened with अजामिल. तो अजामिल कौन था? अजामिल एक सारस्वत ब्राह्मण परिवार का बहुत ही उच्च कोटि का ब्राह्मण था. तो बहुत ही शास्त्र को follow करता था, rule regulation follow करता था. उनके पिताजी भी बहुत महान ब्राह्मण थे. तो एक दिन क्या हुआ, अजामिल जंगल गया. क्या करने जंगल गया? कुछ लकड़ी काटने के लिए. और लकड़ी काटते वक्त उसने क्या देखा, एक शूद्र और एक शूद्रानी दोनों एम्ब्रेस कर रहे थे एक दूसरे से, एक दूसरे को किस कर रहे थे. सो दैट इज द सीन जो अजामिल ने देखा. उसके बाद अजामिल क्या किया, क्योंकि वो ब्राह्मण परिवार से था और वो शास्त्र पढ़ा था, वो बहुत ही अच्छे ब्राह्मण परिवार से था, और क्योंकि उसके पास शास्त्र का ज्ञान था, वो सीन देखने के बाद कुछ कुछ शास्त्र से कुछ कुछ श्लोका रिसाइट करने लगा ताकि वो उसको कंट्रोल कर सके. बट द प्रॉब्लम विच द मिस्टेक विच अजामिल डिड. तो क्यों मिस्टेक, क्यों इसको मिस्टेक कहा जाता है, तो क्या हुआ उसके पहले बोलते हैं. तो अजामिल ने वो दृश्य देखा, दृश्य देखने के बाद वो क्या किया, वहीं पे खड़ा था और कॉन्स्टेंटली वो दृश्य को ही देख रहा था और श्लोका रिसाइट कर रहा था. बट क्योंकि वो दृश्य को देख रहा था कॉन्स्टेंटली, तो क्या हुआ, वही आवृतम ज्ञानम एतेना, उसका जो ज्ञान था वो बिविल्डर्ड हो गया, उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा था. एंड जैसे ही वो देखा, उसके बाद उसका क्या हुआ, वो फीलिंग हुआ, फीलिंग आया कि द वे दैट शूद्रानी एंड शूद्र एंजॉयिंग, आई ऑल्सो वॉन्ट टू एंजॉय. पहले देखा फिर फील हुआ, देन क्या हुआ, विलिंगनेस के कारण वो क्या हुआ, वो सेम एक्टिविटी करना चाहा. देन व्हाट ही डिड, ही प्रपोज द शूद्रानी. अजामिल का पहले से विवाह हो चुका था, बट स्टिल ही मैरिड दैट शूद्रानी. And he begat so many children by getting married with that Sudrani. तो वो जो ब्राह्मण परिवार से था, पर इतना पतित हो गया, राम राम, बहुत पतित हो गया, बहुत नीचे गिर गया. क्यों? Because he failed to control the lust. तो यहाँ पे solution, जैसे हम लोग जो lecture सुनते हैं उसमें एक प्रोबेबल सॉल्यूशन बताया जाता है इसमें, कि इस केस में अगर अजामिल का जैसे केस हम लोग का हो, तो व्हाट वी शुड डू.
तो बोला जाता है कि अजामिल ने जो सबसे बड़ी गलती क्या की, अजामिल वहां पे खड़े रह के सेम चीज को देखते ही रहे हैं। वो श्लोका रिसाइट कर रहे थे बट द प्रॉब्लम इज ही वाज स्टैंडिंग कॉन्स्टेंटली स्टैंडिंग देयर। तो बोल प्रभु लोग बताते हैं कि अगर वो जैसे ही वो दृश्य देखे, जैसे उनको पता चला कि ये दृश्य सही नहीं है देखना, अगर वो इमिडिएटली वहां से भाग जाते हैं और भागते भागते वो श्लोका का रिसाइट करते, देन फीलिंग एंड विलिंग मे नॉट कम एंड ही विल बी सेव्ड। बट क्योंकि वो कॉन्स्टेंटली वो दृश्य देख रहे हैं इसीलिए उनके अंदर फीलिंग और विलिंग आता है। जैसे हम लोग बहुत समय कुछ अन एथिकल एक्टिविटी में नहीं जुड़ना चाहते हैं, बट दिस एंड्रॉइड फोन इट इज लाइक कली युगा अजामिल स्टोरी। दैट सेम सीन यू कुड सी इन योर एंड्रॉइड फोन। एंड मेनी टाइम व्हाट हैपेंस, सपोज समवन इज हियरिंग सम लेक्चर और सम गुड वीडियो, but how Mayadevi trick, some pop-up will come and as soon as you will enter you will see a big kingdom of all unethical things and that will make you absorb so nicely that you will feel, you will and you will act and you will ruin your life. So that's where lust will come, lust will work. But probable solution is that lust will be there, the lust may in your mind, consciousness, intelligence, body, senses, everywhere, but you should not act and you should sharp your mind with the teachings of Bhagavad Gita, with the name of Hari, Krishna. That Krishna's name is so potent, Krishna's name is so powerful that if you chant the holy name in such situation, then immediately you will get the intelligence that how to act and how not to act. So that is the solution. So I request all the devotees that please, whatever teachings Krishna is giving in the Bhagavad Gita, please think it nicely that what Krishna want to speak here. So importance of the lessons. It is very, very important to understand that how lust work and how lust can ruin our life, spiritual life, if we are not serious in our bhakti. So we should very sincere while we are working with our Android phone, while we are seeing some other videos, we are mixing with other people. So we should be very, very cautious that this will spoil your progress in bhakti if we are not serious. So that's all from Bhagavad Gita. So I will speak 5 minutes on Bhakti Vinod Thakur, because today is appearance day of Bhakti Vinod Thakur. Then we will conclude the session. Now it is 11:57. So we will conclude the session by 12:15 or 12:10. Okay. So now I will speak something on Bhakti Vinod Thakur. So Bhakti Vinod Thakur is father of Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur. Now question is, who is Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur? So Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur is the spiritual master or Gurudev of our Srila Prabhupada, A.C. Bhakti Vedanta Swami Srila Prabhupada. He is disciple of Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur, and Bhakti Vinod Thakur is the father of such great soul, Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur. So Bhakti Vinod Thakur बहुत ही महान आचार्य थे उनके समय में, और वो हमारे जो गुरु परंपरा है, जैसे श्रील प्रभुपाद है, श्रील प्रभुपाद के गुरुदेव भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर हैं, फिर उनके गुरुदेव हैं गौर किशोरदास बाबा जी महाराज, गौर किशोरदास बाबा जी महाराज के गुरुदेव हैं भक्ति विनोद ठाकुर। तो उसी तरह से हमारा गुरु परंपरा है। तो भक्ति विनोद ठाकुर वो गृहस्थ भक्त थे, पर वो ऐसे गृहस्थ थे कि बड़े बड़े सन्यासी भी उनसे क्लास सुनने आते थे या उनसे स्पिरिचुअल गाइडेंस लेने आते थे। सो दैट ग्रेट भक्ति विनोद ठाकुर वास। तो वो मैजिस्ट्रेट थे उड़ीसा में। मैजिस्ट्रेट मतलब आज के जमाने में जो IAS का जो जॉब है, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, जिससे डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट या ये सब जो पोस्ट का जो जॉब मिलता है, दैट इज द हाईएस्ट वाइट कलर्ड जॉब, or that is the best job in India till now, like for which all the IITians and all the intelligent persons, they are aspiring to become IAS officer. So that same IAS officer was Bhakti Vinod Thakur. So Bhakti Vinod Thakur itne mahan the,
बोथ इन द बोथ फील्ड, मेटेरियल फील्ड स्पिरिचुअल फील्ड. मेटेरियल फील्ड में वो क्या थे, वो एडमिनिस्ट्रेशन का काम इतनी अच्छी तरह से करते थे कि उनका जो घर था, उनका घर से उनका ऑफिस जाने के लिए, आज के जमाने में क्या करेगा, सोचिए आप कोई बड़े ऑफिसर है तो आपको अगर ऑफिस जाना है तो आपको क्या फैसिलिटी दे सकता है आपका ऑफिस, आपको एक तो गाड़ी देगा, और अगर आप बहुत इंपॉर्टेंट हैं तो आपको एक तो महंगा गाड़ी देगा, BMW देगा. पर भक्ति विनोद ठाकुर इतने महान थे कि उनके लिए उस समय के गवर्नमेंट ट्रेन दिए थे, ट्रेन. यू कैन नॉट अंडरस्टैंड, इमेजिन दैट वन सेपरेट ट्रेन लाइन वाज पुट फ्रॉम भक्ति विनोद ठाकुर होम टू हिज ऑफिस जस्ट फॉर ए सिंगल पर्सन, दैट इज भक्ति विनोद ठाकुर. फॉर व्हाट? So that Bhakti Vinod Thakur could sit in the train and directly go to the office without any difficulty. So that much powerful Bhakti Vinod Thakur was. So he established that movement of Krishna consciousness. Chaitanya Mahaprabhu ne Krishna Bhakti ka prachar shuru kiya tha. Par Chaitanya Mahaprabhu aur unke jo associates hai, वो जब डिसअपियर हो गए इस मटेरियल वर्ल्ड से, तो ये जो कृष्ण भक्ति है वो कुछ दिन के लिए रुक गया था. पर जब भक्ति विनोद ठाकुर आए तो वो इसका फिर से प्रचार शुरू किए. तो वो बोलते थे कि ऐसा दिन कब आएगा जब अलग अलग देशों से सारे लोग मायापुर में आके जय सचिनंदन बोल के चित्कार करेंगे और एक दूसरे से गले मिलेंगे और मायापुर का परिक्रमा करेंगे. तो ऐसा भक्ति विनोद ठाकुर का मिशन था. भक्ति विनोद ठाकुर बोलते थे कि चैतन्य महाप्रभु का जो शिक्षा है ये इतना महान है कि कोई भी इंसान अगर इसको फॉलो करेगा तो उसका जिंदगी सफल हो जाएगा, वो बैक टू गॉड जा सकता है. सिर्फ चैतन्य महाप्रभु का जो शिक्षा है उसको अगर कोई फॉलो करेगा. इसलिए भक्ति विनोद ठाकुर ने इंग्लिश लैंग्वेज में टीचिंग्स ऑफ चैतन्य महाप्रभु लाइफ जो बुक एक तो प्रकाश किए, जिस बुक का नाम दिया लाइफ एंड प्रिसेप्ट्स ऑफ चैतन्य, और वो बुक को लंदन इंग्लैंड का लाइब्रेरी में भेजे ताकि वेस्टर्नर्स लोग उसको पढ़ के भक्ति करने का कोशिश करें. तो भक्ति विनोद ठाकुर गृहस्थ थे, उनके बहुत सारे पुत्र और कन्या थे, और भक्ति विनोद ठाकुर वर्किंग भी थे, उनको काम भी करना पड़ता था. बट स्टिल भक्ति विनोद ठाकुर लीड ए वेरी डिसिप्लिन एंड रूटीन लाइफ. उनका रूटीन अगर सुनेंगे तो बड़े बड़े सन्यासी ऐसा रूटीन फॉलो नहीं कर सकते हैं. तो वो 10 से 5 बजे तक ऑफिस जाते थे, फिर 5 बजे ऑफिस से आके थोड़ा फ्रेश होके 8 बजे तक रेस्ट करते थे, फिर 8 बजे वो कुछ प्रसादम खा के 10 बजे तक कुछ माला जप करते थे, उसके बाद वो 10 बजे से फिर किताबें लिखते थे, सारे रात वो किताब लिखते थे. आज हम लोग को इतनी सारी किताबें मिली हैं, भक्ति विनोद ठाकुर लिखे हैं नवद्वीप महात्मा, नवद्वीप धाम महात्मा, हरिनाम चिंतामणि, प्रेम प्रदीप, लाइफ एंड परसेप्ट्स ऑफ चैतन्य महाप्रभु. सो मेनी बुक्स चैतन्य भक्ति विनोद ठाकुर रोड, बहुत सारी किताबें लिखे हैं. और कैसे लिखे हैं, रात रात जग के, दिन में काम करते थे, रात में किताबें लिखते थे. क्यों? ताकि हम जैसे कंडीशनड सोल हैं वो, ताकि वो सब किताबें पढ़ के जीवन में कुछ उनका उपकार हो सके. तो वो रात रात भर किताबें लिखते थे, उसके बाद रात को 2 बजे फिर से 1 घंटा सोते थे, फिर 3 बजे से 6 बजे तक 5 बजे तक जप करते थे, जप करने के बाद थोड़ा मॉर्निंग वॉक करते थे, फिर मंगल आरती करते थे, फिर नहा धो के फिर से ऑफिस जाते थे. तो वो दिन में 3 से 4 घंटा सोते थे और बाकी समय किताबें लिखते थे, भगवान का नाम जप करते थे, प्रचार करते थे. और आज हम लोग देख रहे हैं कि अलग अलग जगह जो नाम हट्ट है, तो ये नाम हट्ट का शुरुआत भक्ति विनोद ठाकुर ही किए थे. उनका ही ये मूड था कि हर जगह नाम हट्ट, मतलब अलग अलग छोटा छोटा सेंटर रहेगा जहां से लोग भक्ति कर सके. और एक तो भक्ति विनोद ठाकुर का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है भक्ति में, हमारे जो भक्ति का जो मूवमेंट है, ये चैतन्य महाप्रभु का जो मूवमेंट है उसमें भक्ति विनोद ठाकुर का सबसे बड़ा जो कंट्रीब्यूशन है वो है कि जो वैष्णव सॉन्ग्स भक्ति विनोद ठाकुर लिखे हैं. तो बोला जाता है कि भक्ति विनोद ठाकुर जो सॉन्ग्स लिखे हैं वैष्णवा सॉन्ग्स, तो वो भगवद गीता
और भागवतम का जो टीचिंग्स है वो टीचिंग्स ही उसके अंदर है। तो कोई अगर सिर्फ भक्ति विनोद ठाकुर का जो भजन है वो अगर अच्छे से पढ़ेगा, उसका ट्रांसलेशन अच्छे से पढ़ेगा, तो उसको भगवद गीता और भागवतम का जो एसेंस है वो पता चलेगा कि क्या भागवतम बोलना चाहता है, क्या भगवद गीता बोलना चाहता है। तो उस तरह से भक्ति विनोद ठाकुर महान भक्त थे, कृष्ण के महान भक्त थे, स्वरूप सिद्ध भक्त थे। और वो कोई भी जो अपसंप्रदाय है, जैसे हम लोग हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम, राम राम हरे हरे, ये मंत्र जप करते हैं, पर कुछ कुछ लोग क्या करते हैं, वो बोलते हैं श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद, हरे कृष्ण हरे नाम राधे गोविंद, फिर कोई बोलते हैं निताय गौर राधे श्याम भजे हरे कृष्ण हरे राम। सो ये सब मंत्र का एडल्टरेशन है, ये मतलब सही मंत्र नहीं है। तो ये भक्ति विनोद ठाकुर ये सब को प्रोटेस्ट किए थे, क्योंकि उस समय बहुत ज्यादा अपसंप्रदाय भर गए थे, इसलिए मतलब इंसान वैष्णविज्म फॉलो करना नहीं चाहता था, क्योंकि वैष्णविज्म के नाम पे बहुत सारे अलग अलग कार्य होते थे जो कि वैष्णव कार्य नहीं है। तो भक्ति विनोद ठाकुर आने के बाद ये बहुत स्ट्रांग भक्त थे, तो ये सारे जो इम्प्यूरिटीज है, जो भी अपसंप्रदाय है, सबको भगाए, और जो प्योर कृष्ण भक्ति है, जो शुद्ध कृष्ण भक्ति है, उसको स्थापित किए ताकि सब शुद्ध कृष्ण भक्ति कर सके। और उनके जो पुत्र है भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर, उनको भक्ति विनोद ठाकुर इंस्ट्रक्शन दिए कि आप कभी भी अकेले निर्जन भजन मत कीजिए, आप हमेशा जाके भगवान का नाम का प्रचार कीजिए, भगवान का नाम का अगर प्रचार करेंगे तो ये पूरा जगत का कल्याण होगा, और आप सब इंसान को मायापुर में बुलाइए, मायापुर में आएंगे तो उनका भक्ति बढ़ेगा, मायापुर में बुलाइए, मायापुर का परिक्रमा करवाइए। और एक इंस्ट्रक्शन दिए थे कि आप जो किताबें हैं, किताबें प्रिंट करके किताबें वितरण कीजिए, ये भक्ति विनोद ठाकुर का इंस्ट्रक्शन था भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर के लिए। तो हम लोग देख सकते हैं जो हमारे जो श्रील प्रभुपाद है इस्कॉन में, तो वो जो भक्ति विनोद ठाकुर का जो डिजायर है, ये सारा डिजायर फुलफिल किए हैं भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर की कृपा से। कैसे किए हैं, आज आप देख सकते हैं मायापुर में सारे देशों से इंसान आके एक साथ क्या बोलते हैं, जय सचिनंदन गौर हरि गौर हरि। तो ये भी भक्ति विनोद ठाकुर का डिजायर था कि सब मायापुर में आए एक साथ सचिनंदन बोल के चित्कार करें। और भक्ति विनोद ठाकुर का डिजायर क्या था कि किताबें वितरण हो। तो आज देख सकते हैं कि प्रभुपाद जी की कृपा से और उनके शिष्य की कृपा से, उनके शिष्य सब की कृपा से, आज इस्कॉन करोड़ों में किताबें वितरण कर रहा, करोड़ों में। और भगवद गीता जो है वो 100 से ज्यादा लैंग्वेज में वितरण हो चुका है। तो ये भक्ति विनोद ठाकुर का डिजायर था कि जो कृष्ण भक्ति का जो किताब है, कृष्ण भक्ति का जो ग्रंथ है, वो अलग अलग जगह वितरण होना चाहिए। और हमारे प्रभुपाद जी ने वही किया जो भक्ति विनोद ठाकुर का डिजायर था। और क्या डिजायर था कि तुम लोग प्रचार करो। तो आज प्रभुपाद जी को देख सकते हैं कि कैसे 70 साल की उम्र में प्रभुपाद जी ने विदेश जाके प्रचार किए प्रभुपाद जी ने, और हम जैसे सब फॉलन सोल को आज उद्धार कर रहे हैं प्रभुपाद जी। तो इसलिए बोला जाता है कि गुरु का आज्ञा अगर कोई पालन करता है तो उसके जीवन में और कोई कठिनाई बचती नहीं है। गुरु ही उनको भक्ति दे सकते हैं, गुरु ही उनको दिव्य ज्ञान दे सकते हैं, गुरु ही उनको राधा कृष्ण का दर्शन करा सकते हैं, उनको चिन्मय धाम प्रदान कर सकते हैं, वैकुंठ प्रदान कर सकते हैं। इसलिए कोई अगर गुरु के प्रति अटैच्ड है, गुरु की सेवा के प्रति आसक्त है, तो उसको काम क्रोध लोभ मोह मद मात्सर्य कुछ भी नहीं सता सकता, क्योंकि वो गुरु का आर्मी है, गुरु हमेशा उनको प्रोटेक्ट करेंगे। इसीलिए भक्ति विनोद ठाकुर इतने महान गुरु थे, महान आचार्य थे, कि वो अपने छत्र छाया में हम सबको प्रोटेक्ट कर रहे हैं। तो मायापुर में भक्ति विनोद ठाकुर का जो घर है सुरभि कुंज है, तो हम लोग लास्ट टाइम महाराम प्रभु के साथ हम लोग सब कैंप में गए थे, तो भक्ति विनोद ठाकुर का हम लोग घर देखे हैं, बहुत ही सुंदर घर है उनका, बहुत सारे पेड़ है, फूल का गाछ है, और भक्ति विनोद ठाकुर का भजन स्थल है, उनका डीटीज है, मंदिर है, बहुत सुंदर जगह है। तो इसी तरह से हम लोग अभी फिर से कैंप कर रहे हैं दुर्गा पूजा के समय, जो कि हम लोग एकाचक्र धाम और कनाई नाथशाला जाएंगे, जो कि बहुत ही चिन्मय धाम है। तो ऐसा बोला जाता है कि कोई अगर धाम में जाता है तो उसको फिर से मेटेरियल वर्ल्ड में जन्म लेने का जरूरत नहीं पड़ता है। तो धाम में अगर कोई जाता है, जैसे एकाचक्र धाम है या कनाई नाथशाला धाम है, मायापुर धाम है, तो कोई का जैसे हम लोग
बहुत सारा सिंफुल एक्टिविटी हमारे अंदर है जो हम लोग पास्ट लाइफ में कर चुके हैं, तो उसका जो लोड है वो सिन का लोड घटता है, सिन डिस्ट्रॉय होता है अगर हम लोग होली लैंड में, होली धाम में या तीर्थ क्षेत्र में जैसे कन्हैयानाथ या एकाचक्र जैसे जगह में जाते हैं और वहां पे नाइट स्टे करते हैं, वहां पे सोते हैं, तो हमारा बैड कर्मा, जितना सिनफुल कर्मा है वो डिस्ट्रॉय होता है। और हम लोग को क्या, एक बहुत सारा भक्ति करने का फल एक साथ मिलता है अगर हम लोग धाम में जाते हैं। तो इट इज अ वेरी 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 वंडरफुल अपॉर्चुनिटी फॉर ऑल ऑफ यू टू ज्वाइन टूगेदर एंड इमिडिएटली रजिस्टर योर सेल्फ फॉर द कैम्प। सो इट इज फॉर ऑल ऑफ यू, इट इज नॉट दैट सम सेपरेट कैम्प। This camp is meant to give spiritual spark to all of you. बोला जाता है कि साल में अगर एक बार या दो बार कोई कैंप करता है अच्छी तरह से तो उसको इतना एनर्जी मिलता है कि उस एनर्जी से वो मतलब अपना जो भक्ति है उसको पूरी साल के लिए कंटिन्यू कर सकता है, इतना उसको स्पिरिचुअल पोटेंसी, स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ मिलता है। इसलिए हमें जरूर कैंप विजिट करना चाहिए, अलग अलग कैंप में आना चाहिए, इससे हम लोग को स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ मिलेगा और हम लोग अच्छी तरह से भक्ति करके इसी लाइफ में बैक टू गॉड जा सकते हैं। सो मैं सबको सबका शुक्रिया अदा करता हूँ, सबको धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आप सबने बहुत ही आग्रह के साथ क्लास में बने रहे हैं पूरी क्लास। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच फॉर टू ऑल द डिवोटीज फॉर पेशेंटली हियरिंग द क्लास एंड अटेंडिंग द सेशन। एंड आई रिक्वेस्ट दैट यू प्लीज विजिट द वॉयस, बिकॉज वीकेंड वी हैव सम प्रोग्राम इन वॉयस फ्रॉम सैटरडे नाइट। यू कैन कम ऑन सैटरडे नाइट, स्टे इन सैटरडे नाइट एंड संडे मॉर्निंग वी हैव सम ट्रेनिंग प्रोग्राम, वी हैव श्लोका रिसाइटेशन कोर्स एंड वी हैव सम नाइस क्लासेस, वी हैव इंस्ट्रूमेंट ट्रेनिंग, नाइस प्रसादम। सो ऑल इन वन पैकेज, इट इज पैकेज एंड नॉट इट इज यू कैन जस्ट स्टे फॉर लाइक इट इज सैटरडे, कम ऑन सैटरडे एंड गो ऑन संडे। इट इज सिंपली वन डे, बट दिस वन डे कैन चेंज योर लाइफ। सो यू जस्ट ट्राई टू कम एंड ट्राई टू रिलीज द नेक्टर, ट्राई टू अटेंड द मंगल आरती इन द मॉर्निंग। सो इट विल नरिश योर कैरेक्टर, नरिश योर लाइफ, सोल एंड whole existence. So please try and you will get the bliss. So thank you very much. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Hare. So if anyone has any question, you can ask or we can conclude. You can write, if you have any question, you can write on chat box. So otherwise, we will end, we will check for 2 minutes, otherwise up within 2 minutes I will conclude the session. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Okay, thank you very much. See you next week. Hare Krishna.